गुरु के शासन, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। जी गुरु बारी शासन जी, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। जी अमनदीप कौर जी, आप जी रामकली की वार पढ़ लो जी। मनजीत कौर जी, आप जी शोकमय नोवा पढ़ लो जी। रविंदर जी, आप जी शब्द हरे पढ़ लो जी। तजिंदर कौर जी, आप जी सोधर रास पढ़ लो जी। रिपीट करता जी, अमनदीप कौर जी रामकली की वार, हरविंदर कौर जी श्लोक महला नौवा, मनजीत कौर जी शब्द हजारे, सॉरी उल्टा हो गया, अमनदीप कौर जी रामकली की बार, मनजीत कौर जी श्लोक महला नौवा, हरविंदर जी शब्द हजारे एंड तेंद्र कौर जी सुधर अरदास। प्लीज कंटिन्यू करो जी अमनदीप कौर। अमनदीप कौर जी प्लीज, आप जी शुरू कर रहे हो। अमनदीप कौर जी मेरी आवाज आ रही है जी आप लोगों को? हाँ जी, हाँ जी आ रही है आवाज। अमनदीप जी ने शुरू करना चाहिए। हाँ जी, पता नहीं सुन नहीं रहे या कर नहीं रहे। अच्छा आप जी कर दो फिर शुरू रामकले की बार, शायद वो मेरे ख्याल नेटवर्क दी इशू होगी। अच्छा जी, अच्छा जी। वाहिगुरु वाहिगुरु वाहिगुरु। श्लोक, गुरुदेव माता गुरुदेव पिता, गुरुदेव स्वामी परमेश्वरा, गुरुदेव सखा ज्ञान भंजन, गुरुदेव बंधव सहोदरा, गुरुदेव दाता हर नाम उपदेसी, गुरुदेव मंत्र निरोधरा, गुरुदेव शांत सत बुद्ध मूरत, गुरुदेव पारस परस्परा, गुरुदेव तीरथ हमरे सरोवर, गुर ज्ञान मचन परंपरा, गुरुदेव करता सब बाफरता, गुरुदेव पतित पवित करा, गुरुदेव जुगा जुग जुग, गुरुदेव मन थर जपुतरा, गुरुदेव संगत प्रभ मेल कर कृपा, हम मूड पापी जित लग तरा, गुरुदेव सतगुर पार ब्रह्म परमेश्वर, गुरुदेव नानक हर नमस्करा। वाहिगुरु जी राम कली की वार, राय बलवंत तथा सत्य डूमा की एक ओंकार, सतगुर प्रसाद नाव करता का दर करे,
ਕਿਉਂ ਬੋਲ ਹੋਵੇ ਜੋ ਖੀਮਦੇ ਦੇ ਗੁਣਾ ਸਤ ਭੈਣ ਭਰਾਓ ਹੈ ਪਰ ਅੰਗਦ ਦਾਨ ਪੜੀਂਦੇ ਨਾਨਕ ਰਾਜ ਚਲਾਇਆ ਸੱਚ ਕੋਟ ਸਤਾਣੀ ਨੀਂਦੈ ਲੈਣੇ ਧਰਿਓ ਛੱਤ ਸਿਰ ਕਰ ਸਿਫਤੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਂਦੇ ਮਤ ਗੁਰ ਆਤਮ ਦੇਵ ਦੀ ਖੜਕ ਜੋਰ ਪੁਰਾ ਕੋਈ ਜੀਵ ਦੇ ਗੁਰ ਚੇਲੇ ਰਹਿ ਰਾਸ ਕੀ ਨਾਨਕ ਸਲਾਮਤ ਥੀਂਦੇ ਸਹਿ ਟਿੱਕਾ ਦਿੱਤੋ ਜੀਵਦੈ ਲੈਣੇ ਦੀ ਫਿਰ ਆਈ ਹੈ ਨਾਨਕਾ ਦੋਹੀ ਖਟੀਏ ਜੋ ਤੋਆ ਜੁਗਤ ਸਾਏ ਸਹਿ ਕਾਇਆ ਫੇਰ ਪਲਟੀਐ ਝੁੱਲੇ ਸੋ ਛੱਤ ਨਿਰੰਜਨੀ ਮਲ ਤਖ਼ਤ ਬੈਠਾ ਗੁਰ ਹਟੀਐ ਕਰੇ ਜੇ ਗੁਰ ਫੁਰਮਾਇਆ ਸਿਲ ਜੋਗ ਲੂਣੀ ਝੱਟੀਐ ਲੰਗਰ ਚਲੇ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਹਰ ਤੋਟ ਨਾ ਵੀ ਖਟੀਐ ਖਰਚੇ ਦਿੱਤੀ ਖਸਮ ਦੀ ਅਬ ਖੈਂਦੀ ਖੈਰ ਦਵਟੀਏ ਹੋਵੇ ਸਿਫਤ ਖਸਮ ਦੀ ਨੂਰ ਅਰਸੋਂ ਕੁਰਸੋਂ ਚੱਟੀਐ ਤੁਧ ਡਿੱਠੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਲ ਜਨਮ ਜਨਮ ਦੀ ਕਟੀਏ ਸੱਚ ਜੇ ਗੁਰ ਫੁਰਮਾਇਆ ਕਿਉਂ ਏਦੋਂ ਬੋਲੋ ਹਟੀਏ ਪੁੱਤਰੀ ਕੌਲ ਨਾ ਪਾ ਲਿਓ ਕਰ ਪੀਰੋ ਕੰਨ ਮੁਰਟੀਏ ਦਿਲ ਖੋਟੇ ਆਕੀ ਫਿਰਨ ਮਨ ਪਾਰ ਉਚਾਇਨ ਛੱਟੀਐ ਜਿਨ ਆਖੀ ਸੋਈ ਕਰੇ ਜਿਨ ਕੀਤੀ ਤਿਨ ਖੱਟੀਏ ਕੌਣ ਹਾਰੇ ਕਿਨੂੰ ਵੱਟੀਏ ਜਿਨ ਕੀਤੀ ਸੋ ਮੰਨਣਾ ਕੋ ਸਾਲ ਜੇਵਾ ਸਾਲੀ ਧਰਮ ਰਾਏ ਹੈ ਦੇਵਤਾ ਲੈ ਗੱਲਾਂ ਕਰੇ ਦਲਾਲੀ ਸਤਿਗੁਰ ਆਖੇ ਸੱਚਾ ਕਰੇ ਸਾਂ ਬਾਤ ਹੋਏ ਦਰਹਾਲੀ ਗੁਰ ਅੰਗਦ ਦੀ ਦੋਹੀ ਫਿਰੀ ਸੱਚ ਕਰਤਾ ਬੰਦ ਬਹਾਲੀ ਨਾਨਕ ਕਾਇਆ ਪਲਟ ਕਰ ਮਲ ਤਖ਼ਤ ਬੈਠਾ ਸਹਿ ਡਾਲੀ ਦਰ ਸੇਵੇ ਉਮਤ ਖੜੀ ਮਸਕਲੈ ਹੋਏ ਜੰਗਾਲੀ ਦਰ ਦਰਵੇਸ਼ ਖਸਮ ਦੈ ਨਾਏ ਸੱਚੇ ਬਾਣੀ ਲਾਲੀ ਬਲਵੰਡ ਖੀਵੀ ਨੇਕ ਜਨ ਜਿਸ ਬਹੁਤੀ ਛਉ ਪਤਰਾਲੀ ਲੰਗਰ ਦੌਲਤ ਵੰਡੀਏ ਰਸ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਖੀਰ ਪਿਆਲੀ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਕੇ ਮੁਖ ਉਜਲੈ ਮਨ ਮੁਖ ਥੀ ਪਰਾਲੀ ਪਏ ਕਬੂਲ ਖਸਮ ਨਾਲ ਜਾਂ ਕਾਲ ਮਰਦੀ ਕਾਲੀ ਮਾਤਾ ਖੀਵੀ ਸੋ ਸੋਏ ਜਿਨ ਗੋਏ ਉਠਾਲੀ ਔਰ ਉਹ ਗੰਗ ਵਹਾਈਏ ਦੁਨਿਆਈ ਆਖੈ ਕੀ ਕਿਉਣ ਨਾਨਕ ਈਸਰ ਜਗਨਨਾਥ ਉਚ ਹੈਂਦੀ ਵੈਣ ਵਿਰ ਕਿਉਣ ਮਾਧਾਣਾ ਪਰਬਤ ਕਰ ਨੇਤਰ ਬਾਸਕ ਸ਼ਬਦ ਰਿੜ ਕਿਉਣ ਚੌਦਾਂ ਰਤਨ ਨਿਕਾਲਿਆਨ ਕਰ ਆਵਾ ਗੌਣ ਚਿਲ ਕਿਉਣ ਕੁਦਰਤ ਆਹਾ ਵੇਖਾਲੀਅਨ ਜਿਣ ਏਵਡ ਪਿੰਡ ਠਿੜ ਕਿਉਣ ਲੈਣੇ ਧਰਿਓਨ ਛਤਰ ਸਿਰ ਅਸਮਾਨ ਕਿਆੜਾ ਛਿਕਿਉਣ ਜੋਤ ਸਮਾਣੀ ਜੋਤ ਮਾਹੀ ਆਪ ਆਪੈ ਸੇਤੀ ਮਿਕਿਉਣ ਸਿੱਖਾਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਕੋਖ ਕੈ ਸਭ ਉਮਤ ਵੇਖੋ ਜੇ ਕਿਉਣ ਜਾਂ ਸੁਦੋਸ ਤਾਂ ਲੈਣਾ ਟਿਕਿਉਣ ਫੇਰ ਵਸਾਇਆ ਫੇਰ ਵਾਣ ਸਤਿਗੁਰ ਖਡੂਰ ਜਪ ਤਪ ਸੰਜਮ ਨਾਲ ਤੁਧ ਹੋਰ ਮੁਚ ਗਰੂਰ ਲੱਭ ਬਿਣਾ ਹੀ ਮਾਨਸਾ ਜਿਉ ਪਾਣੀ ਬੂਰ ਵਰੀ ਹੈ ਦਰਗਹਿ ਗੁਰੂ ਕੀ ਕੁਦਰਤੀ ਨੂਰ ਜਿਤ ਸੋ ਹਾਥ ਨ ਲੱਭਈ ਤੂੰ ਓ ਠਰੂਰ ਨੌ ਨਿਧ ਨਾਮ ਨਿਮਾਨ ਹੈ ਤੁਧ ਵਿੱਚ ਭਰਪੂਰ ਮਿੰਦਾ ਤੇਰੀ ਜੋ ਕਰੇ ਸੋ ਵੰਝੇ ਚੂਰ ਨੇੜੇ ਦਿਸੇ ਮਾਤ ਲੋਕ ਤੁਧ ਸੁਝੈ ਦੂਰ ਫੇਰ ਵਸਾਇਆ ਫੇਰ ਵਾਣ ਸਤਿਗੁਰ ਖੰਡੂਰ ਸੋ ਟਿੱਕਾ ਸੋ ਬਹਿਣਾ ਸੋਈ ਦੀ ਬਾਣ ਪਿਉ ਦਾਦੇ ਜੇ ਵਿਆਹ ਪੋਤਾ ਪਰਵਾਣ ਜਿਨ ਬਾਸਕ ਨੇਤਰੇ ਕੱਤਿਆ ਕਰਨੇ ਹੀ ਤਾਣ ਜਿਨ ਸਮੁੰਦ ਵਿਰੋਲਿਆ ਕਰ ਮੇਰੂ ਮਧਾਣ ਚੌਧੈ ਰਤਨ ਨਿਕਾਲਿਓਨ ਕੀਤੋਂ ਜਾਣਾਣ ਘੋੜਾ ਕੀਤੋ ਸਹਿਜ ਦਾ ਜਤ ਕੀਓ ਪਲਾਣ ਧਣਖ ਚੜਾਇਓ ਸੱਤ ਦਾ ਜਾਂ ਸੰਧਾ ਬਾਣ ਕਲ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਅੰਧਾਰ ਸਾ ਚੜਿਆ ਰਹਿ ਭਾਣ ਸੱਤੋ ਖੇਤ ਜਮਾਇਓ ਸੱਤੋ ਛਾਵਾਣ ਨਿਤ ਰਸੋਈ ਤੇਰੀ ਹੈ ਕਿਉ ਮੈਦਾ ਖਾਣ ਚਾਰੇ ਕੁੰਡਾ ਸੁਜੀਓ ਮਨ ਮੈਂ ਸ਼ਬਦ ਪ੍ਰਵਾਣ ਆਵਾ ਗੌਣ ਨਿਵਾਰਿਓ ਕਰ ਨਦਰ ਨਿਸਾਣ ਆਓ ਤਰਿਆ ਆਓ ਤਾਰ ਲੈ ਸੋ ਪੁਰਖ ਸੁਜਾਣ ਚੱਖੜ ਵਾਹ ਨ ਡੋਲੀ ਪਰਵਤ ਮਹਿਰਾਣ ਜਾਣੇ ਬਿਰਥਾ ਜੀ ਕੀ ਜਾਣੀ ਹੂੰ ਜਾਣ ਕਿਆ ਸਾਲਾਈ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜਾ ਤੂੰ ਸੁਗੜ ਸੁਜਾਣ
दान जे सतगुर पावसी सो सतै दान, नानक हंदा छत्र सिर उम्मत हैरान। सो टिक्का सो बहना सोई दीवान, प्यो दादे जे विहा पोतरा परवान। तन तन रामदास गुर जिन सिरिया तिना सवारिया, पूरी होई करामात आप सिरजन हारै तारिया। सिखी अतै संगति बार ब्रह्म कर नमस्कारिया, अटल अथाओ तोल तू तेरा अंत न पारा वारिया। जिनी तू सेविया पाओ कर से तुद पार उतारिया, लब लोभ काम क्रोध मोह मार कड्डे तुद सा परवारिया। तन सो तेरा थान है सच तेरा पैस कारिया, नानक तू लैणा तू है गुरमर तू विचारिया। गुर डिठा ता मन सा तारिया, चारे जागे चो जुगी पंचायण आपे हुआ। आपी ने आप साजियोन आपे ही थम खलोआ, आपे पट्टी कलम आप लिखण हारा हुआ। सब उम्मत आवण जावणी आपे ही नवा नरोआ, तख्त बैठा अर्जन गुरु सतगुर का खेमे चंदोआ। उगवणो तै आथवणो चो चक्की की लोआ, जिनी गुरु न सेव्यो मन मुखा पिया मोआ। दूनी चौनी करा मात सच्चे का सच्चा टोआ, चारे जागे चो जुगी पंचायण आपे होआ। दूनी चौनी करा मात सच्चे का सच्चा टोआ, चारे जागे चो जुगी पंचायण आपे होआ। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। रविंदर जी आप जी कर लो श्लोक माला नवा जी। हाँ जी, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। श्लोक महला नवा। एक ओंकार सतगुर प्रसाद, श्लोक महला नवा। गुण गोबिंद गायो नहीं जन्म अकार न, कहो नानक हर पज मना जे बिद जल को मीन। बिकियन सिउ काहे रचियो निमख न होए उदास, कहो नानक पज हर मना परे न जम की फास। तरना पो यो ही गयो लियो जरा तन जीत, कहो नानक पज हर मना औध जात है बीत। बिरद पयो सूझे नहीं काल पहुँचो आन, कहो नानक नर बावरे क्यों न पजे भगवान। तन दारा संपत सगल जिन अपनी करमान, इन मैं कछ संगी नहीं नानक साची जान। पतत उधारन पै हरन हर अनाथ के नाथ, कहो नानक तिह जानिए सदा बसत तुम साथ। तन धन जिह तो को दियो तासियो ने होन कीन, कहो नानक नर बावरे अब क्यों डोलत दीन। तन धन संपै सुख दियो अर जिह नी के ताम, कहो सिमरत काहे न राम। सब सुख दाता राम है दूसर नाहिन कोए, कहो नानक सुन रे मना तिह सिमरत गत होए। जिह सिमरत गत पाई है तिह पज रे तैनीत, कहो नानक सुन रे मना औध कटत है नीत। पांच तत् को तन रचियो जानो चतुर सुजान, जेहते उपजियो नानका लीन ताहे मैमान। कट कट मैं हरजू बसै संतन कहियो पुकार, कहो नानक तिह भज मना पौ निध उतरे पार। सुख दुख जेह परसै आन, कहो नानक सुन रे मना सो मूरत भगवान। उस्तत निंदया नाहि जेहे कंचन लोह समान,
कहो नानक सुनरे मना मुकत ताहे तै जान। हरख सोग जाके नहीं बैरी मीत समान। कहो नानक सुन रे मना मुकत ताहे तै जान। पै काहू को देत नह नह पै मानस आन। कहो नानक सुन रे मना ज्ञानी ताहे बखान। जेह बिखिया सगली तजी लियो पेख बैराग। कहो नानक सुन रे मना तिह नर माथे पाग। जेह माया ममता तजी सबते पयो उदास। कहो नानक सुन रे मना तिह कठ ब्रह्म निवास। जेह प्राणी हो मैं तजी करता राम पछान। कहो नानक वह मुकत नर इह मन साची मान। पैना सन दुर्मत हरन कल मैं हर को नाम। निस दिन जो नानक पजै सफल हुए तेह काम। जेहबा गुन गोबिंद पजो करन सुनो हर नाम। कहो नानक सुन रे मना पर न जम के काम। जो प्राणी ममता तजै लोभ मोह अभि अहंकार। जो प्राणी ममता तजै लोभ मोह अहंकार। कहो नानक आपन तरै और न लेत उधार। ज्यो सुपना अरपेखना ऐसे जग को जान। इन मैं कछ साचो नहीं नानक बिन भगवान। निस दिन माया कारने प्राणी डोलत नीत। कोटन मैं नानक को नारायण जह चीत। जैसे जलते बुद्ध बुदा उपजे बिन सैनीत। जग रचना तैसे रची कहो नानक सुन मीत। प्राणी कछु न चेतई मद माया के अंध। कहो नानक बिन हर भजन परत ताहे जम फंद। जो सुख को चाहे सदा सरन राम की लेह। कहो नानक सुन रे मना दुर्लभ मानुख देह। माया कारण ता वही मूरख लोग अजान। कहो नानक बिन हर भजन बिरथा जन्म सिरान। जो प्राणी निस दिन पजै रूप राम तेह जान। हर जन हर अंतर नहीं नानक साचे मान। मन माया मैं फद रहयो बिसरयो गोबिंद नाम। कहो नानक बिन हर भजन जीवन कोने काम। प्राणी राम न चेतई मद माया के अंध। कहो नानक हर भजन बिन परत ताहे जम फंध। सुख में बहु संगी पए दुख में संग न कोए। कहो नानक हर भज मना अंत सहाई होए। जन्म जन्म परमत फिरयो मिट्यो न जम को त्रास। कहो नानक हर भज मना निर्भय पावे भास। जतन बहुत मैं कर रहियो मिट्यो न मन को मान। दुर्मत सियो नानक फदियो राख ले हो भगवान। बाल जवानी अर बिरद पुन तीन अवस्था जान। कहो नानक हर भजन बिन बिरथा सब ही मान। करणो हुतो सुना कियो परयो लोभ के पंध। नानक समयो रम गयो अब क्यों रोवत अंध। मन माया मैं रम रहयो निकसत नाहिं मीत। नानक मूरत चित्र जियो छाड़ित नाहिं पीत। नर चाहत कछ और की और पई। चितवत रहयो ठगोर नानक पासी गल परी। जतन बहुत सुख के किए दुख को कियो न कोए। कहो नानक सुन रे मना
हर पावे सो होए, जगत भिखारी फिरत है सबको दाता राम। कहो नानक मन सिमर तिह पूरन होवे काम। झूठ है मान कहा करे जग सुपने जो जान, इनमें कछ तेरो नहीं नानक कहो बखान। गर्भ करत है देह को बिन से छिन में मीत, जेह प्राणी हर जस कहो नानक तेह जग जीत। जेह कट सिमरन राम को सो नर मुक्ता जान, तेह नर हर अंतर नहीं नानक साची मान। एक भगत भगवान जेह प्राणी कहना है मन, जैसे सूकर स्वान नानक मानो ताहे तन। स्वामी को गृह जियो सदा स्वान तजत नहीं नित, नानक इह बिद हर पजो एक मन हुए एक चित। तीरथ भरत अरदान कर मन में तरे गुमान, नानक नानक नेह फल जात तिह जीव कुंचर स्नान। सिर कंपयो पग दग मगे नैन जोत ते हीन, कहो नानक इह बिद पई तउ न हर रसलीन। निज कर देखे ओ जगत में को काहू को नाहे, नानक थिर हर भगत है तिहरा को मन माहे। जग रचना सब झूठ है जान ले हो रे मीत, कह नानक थिर नार है जीव बालू की पीत। राम गयो रावण गयो जाको बह परवार, कहो नानक थिर कछ नहीं सुपने जो संसार। चिंता ताकी कीजिए जो अनहोनी होए, एह मार्ग संसार को नानक थिर नहीं कोए। जो उपजियो सो बिनस है परो आज कह काल, नानक हर गुण गाए ले छाड़ सगल जंजाल। दोहरा बल छुटक्यो बंधन परे कछु न होत उपाय, कहो नानक अब ओट हर गज जे हो सहाय। बल होवा बंधन छुटे सब किछ होत उपाय, नानक सब किछ तुमरे हाथ में तुम ही होत सहाय। संग सखा सब तज गए को न निभयो साथ, कहो नानक इह विपत में टेक एक रघुनाथ। नाम रहयो साधु रहयो रहयो गुर गोबिंद, कहो नानक इह जगत में किन जपयो गुर मंत। राम नाम उर में गयो जाके सम नहीं कोए, जेह सिमरत संकट मिटे दर्श तुहारो होए। राम नाम उर में गयो जाके सम नहीं कोए, जेह सिमरत संकट मिटे दरस तुहारो होए। वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह। अमनदीप कौर जी, आप जी समझ आ रही कर लो जी। अमनदीप कौर जी, हरप्रीत जी, आप जी कर लो समझ आ रहे जी, उन्होंने शायद नेटवर्क नहीं चल रहा। अमनदीप कौर जी वाहेगुरु जी, वाहेगुरु जी, वाहेगुरु जी शब्द हजारे, वाहेगुरु जी शब्द हजारे। मान महला पंजवा चौप दे घर पहला, मेरा मन लोचे गुरु दर्शन ताई। बिलप करे चात्रक की न्याई टिकाना उतरे सांत नावे, बिन दर्शन संत प्यारे जियो हो कोली जियो कोल कुमाई। गुरदर्शन संत प्यारे जियो रहाओ तेरा मुख सुहावा जियो, सहज तुन भानी चिर होवा देखे सारंग पानी। तन सो देश जहां तू बसिया मेरे सज्जन मीत मुरारे जियो, हो कोली जियो कोल कुमाई।
गुर सज्जन मीत मुरारे जियो राओ इकड़ी न मिलते ता कलयुग होता हुन कद मिलिए प्रिय तुद भगवंता मोय रहना विहावे नींद ना आवे बिन देखे गुर दरबारे जियो हो कोली जियो कोल कुमाई ति सच्चे गुर दरबारे जियो राओ पाग होआ गुर संत मिलाया प्रभ अविनाशी घर में पाया सेव करी पल चसा न बिछड़ा जन नानक दास तुम्हारे जियो हो कोली जियो कोल कुमाई जन नानक दास तुम्हारे जियो राव तनासरी मल्ला पहला घर पहला चौप दे एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भो निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जियो डरत है अपना कैस्यू करी पुकार दुख विसारन सेव्या सदा सदा दातार साहिब मेरा नीत नवा सदा सदा दाता रहो अंदिन साहिब सेविए अंत चढ़ाए सोए सुन सुन मेरी कामनी पार उतारा होए दयाल तेरे नाम तरा सद कुर्बाने जाओ रहो सर्वम साचा एक है दूजा नाही कोए ताकि सेवा सो करे जाको नदर करे तुद बाज प्यारे केव रहा सावडे आई दे जित नाम तेरे लाग रहा दूजा नाही कोय जिसे आगे प्यारे जाए कहा रहा सेवी साहेब अपना वरना जांचो कोय नानक ताका दास है बिंद बिंद चुक चुक होए साहेब तेरे नाम विटो बिंद बिंद चुक चुक होए रहो तिलंग महला पहला घर तीजा एक ओंकार सतगुर प्रसाद एतन माया पाया प्यारे लीतड़ा लभ रंगाए मेरे कंद न पावे चोलड़ा प्यारे क्यों तन से जे जाए हो कुर्बाने जाओ मेरवाना हो कुर्बाने जाओ हो कुर्बाने जाओ तिना के लैन जो तेरा नाओ लैन जो तेरा नाओ तिना के हो सद कुर्बाने जाओ राओ काया रंगन जे थी प्यारे पाइये नाओ मजीट रंगन वाला जे रंगे साहिब ऐसा रंग ना डीठ जिनके चोले रतड़े प्यारे कंत तिना के पास तूड़ तिना की जे मिले जी को नानक की अरदास आपे साजे आपे रंगे आपे नदर करे नानक कामन कंते पावे आपे ही रावे तिलंग महला पहला यानड़ी मानड़ा काहे करे आप नड़े घर हर रंगो की ना माने सोनेड़े तन कम लिए बाहर क्या ढूंढे पैकिया दे सलाइया नैनी पवका कर सिगारो ता सुहागन जानी लागी जासो तरे प्यारो यानी बाली क्या करे जातन कंत न पावे करन पला करे बहु तेरे सातन महल न पावे विन कर्मा किच पाइये नाही जे बो ते विन कर्मा किच पाइये नाही जे बो तेरा तावे लब लो बंकार की माती माया माए समानी इनी बाती सो पाई है नाही पई का मन यानी जाए पूछो सुहागनी वाए किनी बाती सो पाइये जो किच करे सो पला कर मानी एक मत हुकम चुकाइये जाके प्रेम पदार्थ पाइये तो चरनी चितलाइये सो कहे सो कीजे तन मनो दीजे ऐसा परम लाइये एव कहे सुहागनी पहने इनी बाती सो पाइये आप गवाइये ता सो पाइये और कैसी चतुराई सो नदर कर देखे सो दिन लेखे कामन नो निद पाई आपने कंत प्यारी सा सुहागन नानक सा सबराई ऐसे रंग राती सहज की माती है निस्पाए समानी सुंदर साए स्वरूप विचक्षण के ये सा सियानी सुही मल्ला पहला कौन तरा जी कवन तुला तेरे कवन सुरा भुलावा कौन गुरु के पै दिख्या लेवा के पै मुल कहावा के कौन तरा जी कवन तुला तेरे कवन सुरा फुलावा कौन गुरु के पै दिख्या लेवा के पै मुल करावा मेरे लाल जी ओ तेरा अंत न जाना तू जल थल में येल भर पुरली सर्व समाना रहा मन तरा जी चित तुला तेरी सेव सराफ कमावा कठी पीतर सो सो तोली इनबित चित रहावा आपे आपे कंडा तोल तरा जी आपे तोल नहारा आपे देखे आपे बुझे आपे है वनजारा अंदुला नीच जात परदेसी खिनावे तिल जावे ताकि संगत नानक रहदा क्यों कर मूड़ा पावे एक
ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भौ निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सहभंग गुरप्रसाद राग बिलावल महला पहला चौक देगर पहला तू सुल्तान का हो मिया तेरी कमन वडाई जो तू दे सो कहा स्वामी मैं मूर्ख कह न जाई तेरे गुण गावा दे बुझाई जैसे सच में रो रजाई राव जो किच हो आ सब किस तुते तेरी सब असनाई तेरा अंत न जाना मेरे साहिब मैं अंधले क्या चतुराई क्या हो कथी कथे कत देखा मैं अकथ न कथ न जाई जो तुद पावे सोई आखा तिल तेरी वड्याई एते कुकर हो बेगा ना पोका इस तंताई भगत ही नानक जे होएगा ता कसमे ना ना जाई बिलावल मल्ला पहला मन मंदर तन वेस कलंदर कट ही तीरथ नावा एक शब्द मेरे प्राण बसत है बहुड़ जन्म नावा मन बेद्या दयाल से ती मेरी माई कौन जाने पीर पराई हम ना ही चिंत पराई रा अगम अगोचर अलक अपारा चिंता करो हमारी जल थल मैयल भरपुर लीना घट घट जो तुम्हारी सिख मत सब बुद्ध तुम्हारी मंदर छावा तेरे तुझ बिना वरना जाना मेरे साहिबा गुन गावा नित तेरे जी जंत सब सरन तुम्हारी सर्व चिंत तुध पासे जो तुद पावे सोई चंगा इक नानक की अरदासे जी जंत सब सरन तुम्हारी सर्व चिंत तुद पासे जो तुद पावे सोई चंगा इक नानक की अरदासे वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह जी। वाहे गुरु जी। आप ही कर रहे हो जी पाठ? तजिंदर जी जसमीत जी मंजू जी मनप्रीत जी कोई भी कर लो मनप्रीत जी आप कर लो मनप्रीत जी हाँ जी हाँ जी जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह बस अहंकारिया निंदका पिठ दे नाम दियो मुख लाया जन नानक ऐसा हर सेविया अंत ले छड़ाया श्लोक महला पहला दुख दारू सुख रोग पया जा सुख कामना हुई तू करता करना मैं नाही जाहो करी ना हुई बलिहारी कुदरत वस्या तेरा अंत न जाई लख्या रहाओ जात मैं जो जोत मैं जाता कल कला भरपूर रहा तू सच्चा साहेब सख्त सवाले हो जिन की ती सो पार पया कहो नानक कर दे क्या बाता जो किच करना सो कर रहा सोदर राग आसा महला पहला एक ओंकार सतगुर प्रसाद सोदर तेरा कहा सो कर तेहा जित वह सरब संभाले वाजे तेरे नाद अनेक संखा केते तेरे वावन हारे केते तेरे राग प्री सो कही है केते तेरे गावन हारे गावन तुदनो कौन बाणी बै संतर गावे राजा धर्म दुआरे गावन तुदनो चित गुपत लिख जानन लिख लिख धर्म बेचारे गावन तुदनो ईश्वर ब्रह्मा देवी सोहन तेरे सदा सवारे गावन तुदनो इंद्र इंद्रासन बैठे देव त्यातर नाले गावन तुदनो सिद्ध समाधि अंदर गावन तुदनो साध बेचारे
गावन तुन्नो जति सती संतोखी गावन तुन्नो वीर करारे गावन तुन्नो पंडित पढ़न रखी सर जुग जुग वेदा नाले गावन तुन्नो मोनिया मन मोहन सुर्ग मच प्याले गावन तुन्नो रतन उपाय तेरे अठसठ तीरथ नाले गावन तुन्नो जोध महाबल सूरा गावन तुन्नो खानी चारे गावन तुन्नो खंड मंडल ब्रह्मंडा कर कर रखे तेरे तारे सही तुदनो गावन जो तुद पावन रते तेरे भक्त साले होर केते तुदनो गावन से मैं चिकना आवन नानक क्या बिचारे सोई सोई सदा सच्चाहिर साचा साची नाई है भी होसी जाए न जासी रचना जिन रचाई रंगी रंगी पाती कर कर जिनसी माया जिन उपाई कर कर देखा कीता अपना जितिस ज्योतिष दी वड्याई ज्योतिष पावे सोई करसी फिर हुक्म न करना जाई सो पाशाओ शाह पद साहिब नानक रहन रजाई आसा महला पहला सुन वड्डा आख्या सब कोई के बड़ वड्डा डीठा होए कीमत पाए न कहया जाए कहने वाले तेरे रहे समाए वडे मेरे साहिबा गैर गंभीरा गुणी गंभीरा कोई न जाने तेरा किता के वजीरा रहाओ सब सुरती मिल सुरत कमाई सब कीमत मिल कीमत पाई ज्ञानी ध्यानी गुर गुर हाई कहन ना जाई तेरी तिल वडे आई सब सत सब तप सब चंगियाईया सिद्धा पुरखा किया वड्याईया तुदवण सिद्धि किने ना पाईया करम मिले नाही ठाक रहाईया आखण वाला क्या विचारा सिफती परे तेरे पंडारा जिस तू दे तिसे क्या चारा नानक सच सवारण हारा समला पहला आखा जीवा विसरै मर जाओ आखण औखा साचा नाओ साचे नाम की लागे भूख उत भूख है खाए चलिए दुख सो क्यों विसरै मेरी माहे साचा साहेब साचे नाए रहाओ साचे नाम की तिल वड्याई आख थके कीमत नहीं पाई जे सब मिलके आखन पाए वडा ना होवे काट ना जाए ना ओ मरे ना होवे सोग देंदा रह ना चुके को गुण ए हो होर ना ही कोए ना को हुआ ना को होए जे वड़ा आप ते वड़ तेरी दात जिन दिन करके कीती रात खसम विसारे ते कमजार नानक नावे बाचनाथ राग गुजरी महला चौथा हर के जान सत पुरसत पुरखा बिनो करो गुर पास हम किए किरम सतगुर शरणाई कर दया नाम परगास मेरे मीत गुरुदेव मोको राम नाम परगास गुरमत नाम मेरा प्राण सखाई हर कीरत हमरी रह रास रहाओ हर जन के वड़ पाग वडेरे जिन हर हर श्रद्धा हर प्यास हर हर नाम मिले तृप्ता से मिल संगत गुण परगास जिन हर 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 रस नाम ना पाया ते भागहीन जम पास जो सतगुर शरण संगत नहीं आए त्रिग जीवे त्रिग जीवास जिन हर जन सतगुर संगत पाई तिन तुर लिख मस्तक लिखिया लिखास धन धन सतसंगत जित हर रस पाया मिल जन नानक नाम परगास राग पूजी महला पंजवा काहे रे मन चित्व उद्यम जा आ हर हर जियो परया सैल पत्थर में जंतु पाई ताका रिज का कह कर तरया मेरे माधो जी सत संगत मिले सो तरया गुर प्रसाद परम पद पाया सूखे काष्ठ हरिया रहाओ जनन पिता लोक सुद बनता कोई ना किसकी तरिया सिर से रजक संभाए ठाकुर काहे मन पो करया उड़े उड़ा वैसे कोसा तिस पाछे बचले चलया तिन कौन फलावे कौन जगावे मन में सिमरन करया
सब निदान दस अष्ट सिद्धांत ठाकुर कर तल दरिया जन नानक बल बल सद बल जाइए तेरा अंत न पारा वरिया राग आसा महला चौथा सो पुरख इकोंकार सतगुर प्रसाद सो पुरख निरंजन हर पुरख निरंजन हर अगमा अगमा पारा सब त्यावै सब त्यावै तुझी हर सच्चे सिरजन हारा सब जीत मारे जी तू जिया का दातारा हर त्यागो संतो जी सब दुख विसारण हारा हर आपे ठाकुर हर आपे सेवक जी क्या नानक जंत विचारा तू घट घट अंतर सर्व निरंतर जी हर एको पुरख समाणा एक दाते एक पे खारी जी सब तेरे जोज विडाणा तू आपे दाता आपे भुगता जी हो तुझे ने अवर ना जाना तू पार ब्रह्म बेअंत बेअंत जी तेरे क्या गुणा आख बखाना जो सेवै तुझी जन नानक तिन कुर्बाना हर त्यावै तुझी से जन जुग मैं सुखवासी से मुकत पए जिन हर त्याया जी तिन टूटी जम की फासी जिन निरपौ जिन हर निरपौ त्याया जी तिनका पौ सब गवासी जिन सेव्या मेरा हर जी ते हर हर रूप समासी से तन जिन हर त्याया जी जन नानक तिन बल जासी तेरी भगत भंडार जी परे बेअंत बेअंता तेरे भगत सलाहन तुझी हर अनेक अनेक अनंता तेरी अनक करें हर पूजा जी तप तापें जपें बेअंता तेरे अनेक पढ़ें हो सिमरत शास्त्र जी कर किरिया खट करम करंता से भगत भले जन नानक जी जो पावें मेरे हर भगवंता तू आद पुरख परंपर करता जी तुद जेवड़े अवर ना कोई तू जुग जुग एको सदा सदा तू एको जी तू नैचल करता सोई तुद आपे पावै सोई वरतै जी तू आपे करें सो होई तुद आपे श्रिष्ट सब उपाई जी तुद आपे सिरज सब गोई जन नानक गुण गावै करते के जी जो सब सह का जानोई आसा महला चौथा तू करता सचार मेंडा साही जो तो पावे सोई थी सी जो तू दे सोई हो पाई रहाओ सब तेरी तू सबनी त्याया जिसनो कृपा करे ते नाम रतन पाया गुरमुख लादा मनमुख गवाया तू दाग वे छोड़या अपने लाया तू बढ़िया सब तुझी माहे तुद बिन दूजा कोई नाहे जी जन सब तेरा खेल विजोग मिल विचरिया संजोगी मेल जिसनु तू जनाए सोई जन जाने हर गुण सद ही आख बखाने जिन हर सेव्या तिन सुख पाया सहजे ही हर नाम समाया तू आपे करता तेरा किया सब होए तुद बिन दूजा अवर न कोए तू कर कर वेखे जाने सोए जन नानक गुरमुख प्रगट होए आसा महला पहला तित सरवरड़ पहिले निवासा पानी पावक तिने किया पंकज मोह पग नहीं चाले हम देखा तैं डूबी अले मन एक न चेतस मूड मना हर बिसरत तेरे गुण गलिया रहाओ ना हो जति सती नहीं पड़या मूरख मुगदा जन्म पया प्रणवत नानक तिनकी शरणा जिन तू नाही विसरिया सामला पनवा पई परापत मानव देहुरिया गोविंद मिलन की ये तेरी बरिया अवर काज तेरे कितै न काम मिल साथ संगत पज केवल नाम शरम जान लाख पव जन तरन के जन्म वृथा जात रंग माया कह रहा जब तब संजम तरम ना कमाया सेवा साधना जान्या हर राया कहो नानक हम नीच कर्मा शरण परे की राखो शरमा पातशाही दसवीं कव्यो बाज बेंती चौपई हमरी करो हाथ दर रक्षा पूरन होए चित की इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा
अपना जान करो प्रतपारा, हमरे दुष्ट सबै तुम काबो, आप हाथ मुहे बचावो, सुखी बसै मोरो परिवारा, सेवक सिख सबै करतारा, मोर अच्छा निज कर दै करिया, सब बैरन को आज सुंगरिया, पूरन हुए हमारी आसा, तोर भजन की रह प्यासा, तुम्हें छाड़ कोई अवर ना त्याऊं, जो बर चाहूं सो तुम ते पाऊं, सेवक सिख हमारे तारी है, चुन चुन शत्र हमारे मारी है, आप आदम जग भरी है, मरण काल का त्रास निवरी है, पूजो सदा हमारे पच्छा, शियस्त जो करो रच्छा, राख लियो मोहे राखन हारे, साहेब संत सहाय प्यारे, दीन बांध दुष्टन के हंता, तुम हो बुरी चतर दस कंता, काल पाए ब्रह्मा भक्तरा, काल पाए शिव जुअब तरा, काल पाए कर विसन प्रकाशा, सकल काल का किया तमाशा, जवन काल जोगी सिर कियो, वेद राज ब्रह्मा जू थियो, जवन काल सब लोक सवारा, नमस्कार है काहे हमारा, जवन काल सब जगत बनायो, देव दैत जब छनु पजायो, आद अंत एक है अवतारा, सोई गुरु समझो हमारा, नमस्कार तिस ही को हमारी, सकल प्रजा जिने आप सवारी, सिवकन को सिव गुण सुख दियो, शत्रन को फल मोह बध कियो, काट काट के अंतर की जानत, पले बुरे की पीर पछानत, चीटी ते कुंचरे स्थूला, सब पर कृपा दृष्ट कर फूला, संतन दुख पाए ते दुखी, सुख पाए साधन के सुखी, एक एक की पीर पछाने, काट काट के पट पट की जाने, जाबुद करक करा कर तारा, प्रजा तर तब दे अपारा, जा ब्या करक कर तुम काबू, तुम मैं मिलक दे तार सबू, जेते बदन श्रेष्ठ सब तार है, आप अपनी बूझू चार है, तुम सब ही ते रहत निरालम, जानत वेद तेद अर आलम, निरंकार निर्विकार निर्लंब, आद अनिल अनाद असंभ, काका मूड़े उचारत पेता, चाको पेव न पावत बेता, ताको कर पाहने अनुमानत, महा मूड कछ भेद ना जानत, महादेव को कहत सदा सिव, निरंकार का चीनत न पिव, आप अपनी बुद्ध है जेती, बरनत भिन्न भिन्न तोहे तेती, तुमरा लखाना चाहे पसारा, कै विद सजा प्रथम संसारा, एक कै रूप अनूप स्वरूपा, रंग पयो राव कई भूपा, अंडज जेरज से तज कीनी, उत्भुज खान बहर रच दीनी, कहूं फूल राजा है बैठा, कहूं सिमट प्यो संकरी कैठा, सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव, आज जुगात स्वरूप से अंभव, अब रक्षा मेरी तुम करो, सिख वार सिख संगरो, दुष्ट जिते उठवत उत्पाता, सकल मलेच करो रण गाता, जे अस्तु तब शरणी परे, तिनके दुष्ट दुखत वै मरे, पुरख जवन पग परे तिहारे, तिनके तुम संकट सब डारे, जो कल को एक बार त्याए हैं, ताके काल निकट नहीं आए हैं, रक्षा होए ताए सब काला, दुष्ट अरिष्ट डरे तत्काला, कृपा दृष्टन जाय निहरि हो, ताके ताप तनक मोह हरि हो, रिद सिद्ध कर्मो सब होई, दुष्ट छाज पै सके न कोई, एक बार जिन तुम्हें संभारा, काल पासते ताहे उबारा, जिन नर नाम तिहारो कहा, दारिद दुष्ट दोख ते रहा, खड़ग केत में शरण तिहारी, आप हाथ दल हो उबारी, खड़ग केत में शरण तिहारी, आप हाथ दल हो उबारी, सर्व ठौर मोह सहाई, दुष्ट दोख तेले हो बचाई, सर्व ठौर मोह सहाई,
दुष्ट दोख तेल हो बचाई। स्वैया पाई गए जब ते तुमरे, तब ते को आप करे नहीं आन्यो। राम रहीम पुराण पुराण अनेक है, मत एक न मान्यो। सिमरत शास्त्र वेद सब बहु भेद कह, हमें एक न जान्यो। श्री अस्पान कृपा तुमरी कर, मैं ना कहो सब तो बखान्यो। दोहरा सगल द्वार को छाड़ के गयो तुहारो द्वार, बाहे गहे की लाज अस गोविंद दास तुहार। सगल द्वार को छाड़ के गयो तुहारो द्वार, बाहे गहे की लाज अस गोविंद दास तुहार। राम कली महला तीजा, आनंद एक ओंकार सतगुर प्रसाद। आनंद पिया मेरी माँ, सतगुरु मैं पाया, सतगुर था पाया सहज चेती। मन वजिया वादाइया, राग रतन परवार भरिया, शब्द गावन आईया। शब्दो ता गावो हरि केरा, मन जिनी बसाया। कह नानक आनंद हुआ सतगुरु मैं पाया। ए मन मेरिया तू सदा रहो हर नाले, हर नाल रहो तू मन मेरे दुख सब विसारना। अंगीकारो करे तेरा कारज सब सवारना, सब ना गला सम्राट स्वामी सो क्यों मनो विसारे। कह नानक मन मेरे सदा रहो हर नाले, साचे साहेबा क्या नहीं कर तेरे, करता तेरे सब किच है जिस दे सो पावे। सदा सिर चला तेरी ना मन वसावे, नाम जिनके मन वस्या वाचे शब्द कनेरे। कह नानक सच्चे साहेब क्या नहीं कर तेरे, साचा नाम मेरा आधार, साच नाम आधार मेरा जिन पुखा सब गवाइया। कर शान सुख मन आय वसिया, जिन इच्छा सब पुजाइया। सदा कुरबान किता गुर वेटो, जिस दिया ए वडियाया। कह नानक सुनो संतो, शब्द तरो प्यारो साचा नाम मेरा आधारो। वाजे पन शब्द तित कर सबागे शब्द वाजे, कला जित कर तारिया। पंच दूत वस किते काल कंट कमारिया, तुर करम पाया ते जिनको से नाम हर के लागे। कह नानक तह सुख हुआ तित कर अनहत वाजे, अनंत सुनो वड पागियो सगल मनोरथ पूरे। पार ब्रह्म पाया उतरे सगल विसूरे, दुख रोग संताप उतरे सुनी सच्ची वाणी। संत साजन पे ससे पूरे गुरते जानी, सुनते पुनीत कहते पवित्र सतगुरु पर पूरे। बिनवंत नानक गुर चरण लागे वाचे अनहद दूरे, सुनते पुनीत कहते पवित्र सतगुरु पर पूरे। बिनवंत नानक गुर चरण लागे वाचे अनहद दूरे। मुंदावणी महला पंजवा, थाल विच तिन वस्तु पयो सत संतोख विचारो। अमृत नाम ठाकुर का पयो जिसका सब सधारो, जे को खावे जे को पुंचे तिसका हुए उधारो। ए वस्त जीने जाई नित्य नित राखुर धारो, तम संसार चरण लग करिय सब नानक ब्रह्म पसारो। श्लोक महला पंजवा, तेरा कीता चातो नाही मैनो जोग की तोई, मैं निर्गुण आरे को गुण नाही आपे तरस गयोई। तरस पया मैं रहमत होई, सतगुर सज्जन मिलेया नानक नाम मिले ता जी मां। तन मन थी वे हरे पौड़ी, जिथे तू सम्रत जिथे कोई नाही, ओथे तेरी रख अग्नि उदर माहे।
सुन के जम के दूत नाई तेरे छट जाए पव जल बिखमस गा गुर शब्दी पार पाए जिनको लगी प्यास अमृत से ही खाए कल में एहो गुन गुन गोविंद गाए सबसे नो कृपाल संभाले साए साए बिरथा कोई ना जाए जे आवे तो जाए लोक में लापरवा अंतर गुर आराधना देवा जप गुर नाम नेत्री सतगुर पेखना शरणी सुनना गुर नाम सतगुर सतगुर से तीरत्या दरगह पाए ठाऊ कहो नानक कृपा करे जिसनु एवर दे जग में उद्दम काटिया विले के के महला पंजवा रखे रखण हारे आपू बायन गुर की पैरी पाए काज सवारियन हो आप दयाल मनोरा विसारियन साध जना के संग पव जलतायन साकत निंदक दुष्ट खिन माहे बिदारियन साकत निंदक दुष्ट खिन माहे बिदारियन ते साहिब की टेक नानक मन माहे जिस सिमरत सुख होए सगले दुख जाए ते साहिब की टेक नानक मन माहे जिस सिमरत सुख होए सगले दुख जाए वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह श्लोक गुरुदेव माता गुरुदेव पिता गुरुदेव स्वामी परमेश्वरा गुरुदेव सखा ज्ञान पंजन गुरुदेव बंधक सहोदरा गुरुदेव दाता हर नाम उपदेश गुरुदेव मंत्र निरोधरा गुरुदेव सांत सद्बुद्ध मूरत गुरुदेव पारस परस्परा गुरुदेव तीरथ अमृत सरोवर गुरु ज्ञान मजन परंपरा गुरुदेव करता सब पाप करता गुरुदेव पतित पवित करा गुरुदेव आज जुगा जुग जुग गुरुदेव मंथर जप उद्रा गुरुदेव संगत प्रभ मेल कर कृपा हम मूल पापी जित लग तरा गुरुदेव सदगुर पार ब्रह्म परमेश्वर गुरुदेव नानक हर नमस्कार वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह तू ठाकुर तुम परदास जियो पिंड सब तेरी रास तुम मात पिता हम बारिक तेरे तुमरी कृपा में सुख कनेरे कोई न जाने तुमरा अंत ऊंचे थे ऊंचा भगवंत सगल समग्री तुमरे सूतर तारी तुम ते हो सो आज्ञाकारी तुमरी गत मित तुम ही जानी नानक दास सदा कुर्बानी गत मित तुम ही जानी नानक दास सदा कुर्बानी वाहिगुरु मनप्रीत कर दी अरदास विच पुनप्रीत कौर दी अरदास कर देना थोड़ी नौकरी कर दी थोड़ी परेशानी आई है महाराज अपने आप हल जी वाहिगुरु जी अरदास एक ओंकार श्री वाहिगुरु जी की फतेह श्री भगवती जी सहाय वार श्री भगवती जी की पातशाही दसवीं प्रथम भगवती सिमर कै गुरु नानक लई त्याए फिर अंगद गुरते अमरदास रामदासियां हुई सहाय हरजन हर गोविंद नो सिमरो श्री हर राय श्री हर कृष्ण त्याई है सब जिस जिठे सब दुख जाए तेग बहादुर सिमरिया घर नौ निध्यावै ताए सब थाई हुए सहाय दसवें पातशाह साहिब श्री गुरु गोबिंद सिंह साहिब जी महाराज सब थाई हुए सहाय दसां पातशाहियां दी जोत श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दे पाठ दर्शन दी दार दा ध्यान धर के खालसा जी साहिब बोलो जी वाहिगुरु
ਪੰਜਾ ਪਿਆਰਿਆਂ ਚੌਹਾਂ ਸਾਹਿਬ ਜਾਦਿਆਂ ਚਾਲੀ ਮੁਕਤਿਆਂ ਹੱਠੀਆਂ ਜਪੀਆਂ ਤਪੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਵੰਡ ਕੇ ਛਕਿਆ ਦੇਗ ਚਲਾਈ ਤੇਗ ਵਾਹੀ ਦੇਖ ਕੇ ਅੰਡਿਟ ਕੀਤਾ ਤਿੰਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਸਚਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਨੇ ਧਰਮ ਹੇਤ ਸੀਸ ਦਿੱਤੇ ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਾਏ ਖੋਪੜੀਆਂ ਲੁਹਾਈਆਂ ਚਰਖੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜੇ ਆਰਿਆਂ ਨਾਲ ਤਨ ਚਿਰਾਏ ਸਿੱਖੀ ਕੇਸਾਂ ਸਵਾਸਾਂ ਨਾਲ ਨਿਭਾਈ ਤਿੰਨਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਚਿਤਾਵੇ ਚਿਤਾਵਨ ਕਾ ਸਦਕਾ ਸਰਬ ਸੁਖ ਹੋਏ ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤਹਾਂ ਤਹਾਂ ਰੱਖਿਆ ਰਿਆਏ ਦੇਖ ਦੇਖ ਫਤਿਹ ਬਿਰਧ ਕੀ ਪੈਚ ਪੰਥ ਕੀ ਜੀਤ ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਹਾਇ ਖਾਲਸੇ ਜੀ ਕੇ ਬੋਲ ਵਾਲੇ ਬੋਲੋ ਜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ ਕੇਸ ਦਾਨ ਰਹਿ ਦਾਨ ਵਿਵੇਕ ਦਾਨ ਵਿਸਾ ਦਾਨ ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ ਦਾਨਾ ਸਿਰ ਦਾਨ ਨਾਮ ਦਾਨ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜੀ ਕੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਚੌਂਕੀਆਂ ਝੰਡੇ ਹੁੰਦੇ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮਨ ਨੀਵਾ ਮਤ ਉੱਚੀ ਮਤ ਪਰਦਾ ਰਾਖਾ ਹੇ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀਓ ਆਪਣੇ ਪੰਥ ਦੇ ਸਦਾ ਸਹਾਈ ਦਾ ਤਾਰ ਜੀਓ ਸ੍ਰੀ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਹੋਰ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਪੰਥ ਨੂੰ ਵਿਛੋੜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਖੁੱਲੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀ ਦਾਤ ਤੇ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਦਾਨ ਆਪਣੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੋ ਹੇ ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮਾਣ ਨਿਤਾਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਣ ਨਿਓਟਿਆਂ ਦੀ ਓਟ ਸੱਚੇ ਪਿਤਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਸੰਗਤ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਦੀਵਾਨ ਸਜਾਏ ਹਨ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਦੀਵਾਨਾਂ ਵਿੱਚ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਸੰਗਤ ਨੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਰਾਮ ਕਲੀ ਜੀ ਦੇ ਵਾਰ ਜੀ ਦਾ ਪਾਠ ਕੀਤੇ ਉਪਰੰਤ ਨੌਵੇਂ ਮਹੱਲੇ ਦੇ ਸਲੋਕਾਂ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਹੋਏ ਉਪਰੰਤ ਰਹਿਰਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਹੋਏ ਪਾਠ ਕਰਦਿਆਂ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦਿਆਂ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਪਾਸੋਂ ਬੇਅੰਤ ਹੀ ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਆਪਣੇ ਅਣਜਾਣ ਬਾਲਕ ਸਮਝ ਕੇ ਖਿਮਾ ਕਰਨੀ ਜੀ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁੱਧ ਅਤੇ ਸਪਸ਼ਟ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨ ਅਤੇ ਸੁਣਨ ਦਾ ਬਲ ਉੱਤਮ ਬਖਸ਼ਣਾ ਜੀ ਪੜ੍ਹੀ ਸੁਣੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਭਾਵ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਚ ਵਸਾਉਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨੀ ਜੀ ਉਹ ਮਿਹਰ ਕਰਨੀ ਮਿਹਰ ਕਰਨੀ ਮਿਹਰ ਕਰਨੀ ਜੀ ਕੀ ਬਿਰਥਾ ਹੋਏ ਗੁਰ ਪੈ ਅਰਦਾਸ ਕਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਮਿਹਰ ਕਰੋ ਮਿਹਰ ਕਰੋ ਆਪ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਤੇ ਸਿਰ ਤੇ ਮਿਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖੋ ਜੀ ਨਾਮ ਬਾਣੀ ਦੇ ਖੁੱਲੇ ਗੱਫੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਝੋਲੀ ਚ ਪਾਉਣਾ ਜੀ ਮਿਹਰ ਕਰਨੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਜੀ ਨਾਮ ਬਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੇਮ ਪਿਆਰ ਬਖਸ਼ਣਾ ਜੀ ਵਿਕਾਰਾਂ ਤੋਂ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਜੀ ਉਹ ਮਿਹਰ ਕਰਨੀ ਮਿਹਰ ਕਰਨੀ ਮਿਹਰ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁੱਧ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਬਾਣੀ ਕੰਠ ਕਰਨ ਦੀ ਦਾਤ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਝੋਲੀ ਪਾਉਣਾ ਜੀ ਮਿਹਰ ਕਰਨੀ ਦਾਤਾਰ ਜੀ ਮਿਹਰ ਕਰਨੀ ਆਪ ਆਪਣੀ ਬੱਚੀ ਜਸਮੀਤ ਕੌਰ ਆਪਣੀ ਬੱਚੀ ਪ੍ਰੀਤੀ ਕੌਰ ਅਤੇ ਆਪ ਨਾਮ ਜਾਣੀ ਜਾਣ ਹੋਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜੀ ਮਿਹਰ ਕਰੋ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਵਸਾਉਣਾ ਜੋ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਕਤਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਹਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਆਪ ਮਿਹਰ ਕਰੋ ਆਪ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਆ ਰਹੀਆਂ ਔਕੜਾਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਕੇ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਜੀਵਨ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਜੀ ਮਿਹਰ ਕਰਨੀ ਦਾਤਾ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਬੇਨਤੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ ਆਪਣੀ ਬੱਚੀ ਪੁਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਆਪਣੀ ਕਿਰਤ ਕਮਾਈਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀ ਕਰਦਿਆਂ ਜੋ ਔਕੜਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਹਨ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਦਾਤਾਰ ਜੀ ਮਿਹਰ ਕਰੋ ਔਕੜਾਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਕੇ ਕਿਰਤ ਕਮਾਈਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧੇ ਪਾਓ ਜੀ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਜੀਵਨ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਜੀ ਮਿਹਰ ਕਰੋ ਔਕੜਾਂ ਦੂਰ ਕਰੋ ਜੀ ਮਿਹਰ ਕਰਨਾ ਜੀ ਆਪ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ
ਦਰੋਂ ਕਰੋ ਨਾਮ ਬਾਣੀ ਦੀ ਦਾਤ, ਦੁਨਿਆਵੀ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਜੀ। ਸਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮਿਲੋ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਿਲਿਆ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਨਾਮ ਚਿਤ ਆਵੇ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ, ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬੋਲੇ ਸੋਨੇਹਾ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਮਿਹਰ ਕਰੋ ਜੀ, ਆਪ ਆਪਣਾ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਜੀ। ਸਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮੇਲ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਿਲਿਆ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਨਾਮ ਚਿਤ ਆਵੇ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ, ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਅੰਦਰ ਸੱਚਾ ਨੇ ਹੋ ਲਾਇਆ ਪ੍ਰੀਤਮ ਆਪਣੇ, ਤਨ ਮਨ ਹੋਏ ਨਿਹਾਲ, ਜਾਗੁਰ ਦੇਖਾ ਸਾਹਮਣੇ। ਜੇਤਾ ਸਮੁੰਦ ਸਾਗਰ ਨੀਰ ਭਰਿਆ, ਤੇਤੇ ਅਵਗੁਣ ਹਮਾਰੇ, ਦਇਆ ਕਰੋ ਕਿਛ ਮੇਰੂ ਪਾਓ, ਡੁੱਬਦੇ ਪੱਥਰ ਤਾਰੇ। ਜਿਹੜਾ ਅਗਨ ਬਰਾਬਰ ਤਪੇ, ਪੀਤਰ ਵਗੇ ਕਾਤੀ, ਪ੍ਰਣਵਤ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮ ਪਛਾਣੈ, ਸੁਖ ਹੋਵੇ ਦਿਨ ਰਾਤੀ। ਸੋ ਕੋ ਟਲ ਗੁਰ ਸੇਵੀਏ, ਐਨ ਤੋ ਸਹਿਜ ਸੁਭਾਏ, ਦਰਸ਼ਨ ਪਰਸੀਏ ਗੁਰੂ ਕੈ, ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁੱਖ ਜਾਏ। ਹੋਵੇ ਸਿਫਤ ਕਸਮ ਦੀ, ਨੂਰੇ ਅਰਸੋਂ ਕੁਰਸੋਂ ਚਟੀਏ, ਤੁਦ ਡਿੱਠੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਮਲ ਜਨਮ ਜਨਮ ਦੀ ਕਟੀਏ। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸੋਰਠ ਮਹੱਲਾ ਨੂਆ, ਜੋ ਨਰ ਦੁੱਖ ਮੈਂ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਮਾਨੈ, ਸੁਖ ਸਨੇ ਅਰ ਪੈ ਨਹੀਂ ਜਾਕੇ, ਕੰਚਨ ਮਾਟੀ ਮਾਨੈ। ਜੋ ਨਰ ਦੁੱਖ ਮੈਂ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਮਾਨੈ, ਸੁਖ ਸਨੈ ਅਰ ਪੈ ਨਹੀਂ ਜਾਕੇ, ਕੰਚਨ ਮਾਟੀ ਮਾਨੈ। ਰਾਹੁ ਨਹਿ ਨਿੰਦਿਆ ਨੈ ਉਸਤਤ ਜਾਕੇ, ਲੋਭ ਮੋਹ ਅਭਿਮਾਨਾ, ਹਰਖ ਸੋਗ ਤੇ ਰਹੇ ਨਿਆਰੋ, ਨਾਹੇ ਮਾਨ ਅਪਮਾਨਾ। ਆਸਾ ਮਨਸਾ ਸਗਲ ਤਿਆਗੇ, ਜਗ ਤੇ ਰਹੇ ਨਿਰਾਸਾ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਜੈ ਪਰਸੇ ਨਾਇਨ, ਤੈ ਘਟ ਬ੍ਰਹਮ ਨਿਵਾਸਾ। ਗੁਰ ਕਿਰਪਾ ਜੈ ਨਰ ਕੋ ਕੀਨੀ, ਤੇ ਜੁਗਤ ਪਛਾਨੀ, ਨਾਨਕ ਲੀਨ ਪਯੋ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿਉ, ਜੂ ਪਾਨੀ ਸੰਗ ਪਾਨੀ। ਗੁਰ ਕਿਰਪਾ ਜੈ ਨਰ ਕੋ ਕੀਨੀ, ਤੈ ਜੁਗਤ ਪਛਾਨੀ, ਨਾਨਕ ਲੀਨ ਪਯੋ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿਉ, ਜੋ ਪਾਣੀ ਸੰਗ ਪਾਣੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਲੈਂਦਿਆਂ ਹੋਈਆਂ ਬੇਅੰਤ ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਨੂੰ ਸੰਗਤ ਬਖਸ਼ਣ ਹਾਰ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਭੈਣ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਪਾਠ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਵੈ, ਉਹਨੂੰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਰੱਖੇ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਹਿਬ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਹਿਬ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਸੰਧਿਆ ਵੇਲੇ ਚਰਨ ਥੋੜੀ ਬਖਸ਼ਣ ਦਾ ਜੀ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਸੁਣਾਉਣ ਦਾ, ਮਹਾਰਾਜ ਹੁਕਮ ਸੁਣਾਉਣ ਦਾ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਆਪ ਸੰਗਤ ਦਾ।
ਸਮਰੀ ਅੱਜ ਕਥਾ ਸਾਖੀਆਂ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਵੀ ਦਿਨ ਹੈ ਜੀ, ਵਿਚਾਰਾਂ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ ਤੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿਚਾਰਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਹੋਣ, ਸਾਖੀਆਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿਚਾਰ, ਉਹ ਪਲੀਜ਼ ਆਪਣੀ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਲੈਣ ਜੀ, ਖਤਰੇ ਹੈਂਡ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰ ਦੇਣ। ਅਮਨਦੀਪ ਕੌਰ ਜੀ, ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਜੀ, ਤਜਿੰਦਰ ਕੌਰ ਜੀ, ਗੁਰਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਜੀ, ਜਿਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕੋਈ ਸਾਖੀ ਰਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਜੀ ਨੂੰ ਸੁਣਾਉਣੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਕੁਸ਼ਚਨ ਪੁੱਟ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਕੱਲ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਇਆ ਸੀ ਨੋਨ ਵੈਜ ਦਾ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਫਿਰ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਾਫੀ ਕੁਛ ਇਨਸਾਈਟ ਮਿਲੇ ਸੀ, ਕਾਫੀ ਟੇਕ ਅਵੇ ਸੀ। ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਮਰਿਆਦਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਸੇਵਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਕੁਸ਼ਚਨ ਰੇਜ਼ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕੋਈ ਸਿੰਗਲ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ, ਉਹ ਸੰਗਤ ਹੀ ਕਰੇਗੀ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਉਹਦੀ ਵਿਚਾਰ, ਤਾਂ ਕਿ ਸਭ ਨੂੰ ਕਲੈਰਿਟੀ ਹੋ ਸਕੇ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਹੁਣ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਆਪ ਜੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਸਵਾਲ ਨੂੰ। ਬੇਟੇ ਦੇ ਸਕੂਲ ਖੁੱਲ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਕੂਲ ਖੁੱਲ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਤੇ ਹੁਣ ਉਹ 6 ਵਜੇ ਉੱਠਦਾ, ਪਹਿਲੇ ਨਿਤਨੇਮ ਕਰਦਾ ਸੀ ਪੂਰਾ 5 ਬਾਣੀਆਂ ਦਾ ਸਵੇਰ ਦਾ, ਹੁਣ 6 ਵਜੇ ਉੱਠਦਾ ਤੇ 7 ਵਜੇ ਬੱਸ ਆਉਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ 6 ਵਜੇ ਉੱਠਿਆ, 6:15 ਤੱਕ ਉੱਠਿਆ ਤੇ ਆਪਣਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਪਾਣੀ ਕਰਦੇ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੇ, ਹੁਣ 7:15 ਅਸੀਂ 7 ਵਜੇ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਫਿਰ ਦੁੱਧ ਪੀ ਕੇ ਉਹ ਪਾਠ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਹੁਣ ਗੱਲ ਇਹ ਬਣਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਉਹਨੂੰ 5 ਵਜੇ ਉਠਾਈਏ ਤੇ ਉਹ ਪਾਠ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਉਠਾਵਾਂਗਾ ਤੇ ਉੱਠ ਜਾਏਗਾ, ਪਾਠ ਵੀ ਕਰ ਲਏਗਾ, ਬਟ 5 ਵਜੇ ਉੱਠੇਗਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਹੀ, ਪੁਨਪ੍ਰੀਤ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਉੱਠਦਾ, ਉਹ ਉੱਠੇਗਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਹੀ। ਪੁਨਪ੍ਰੀਤ ਨੂੰ ਟਾਲ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਪੁਨਪ੍ਰੀਤ ਕਿਚਨ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਉਹਨੇ ਵੀ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਪੁਨਪ੍ਰੀਤ ਨੇ 6:30 ਤੇ ਉਹ ਉੱਠੇਗਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਹੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 5 ਵਜੇ ਅਗਰ ਉਠਾਉਣਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਜਾਂ ਤੇ 5 ਵਜੇ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਜਾਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸ਼ੀਸ਼ਗੰਜ ਸਾਹਿਬ ਮਿਸ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ 4:30 ਤੱਕ ਸਿਮਰਨ ਹੁੰਦਾ, 4:30 ਫਿਰ ਮੈਂ ਨਿਕਲਦਾ ਸ਼ੀਸ਼ਗੰਜ ਸਾਹਿਬ ਵਾਸਤੇ, 4:45 ਤੱਕ ਨਿਕਲਦੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਅਸੀਂ 6 ਵਜੇ ਤੱਕ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, 6 ਵਜੇ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਉਠਾਉਣਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ। ਤੇ ਮੇਰਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਸੀ ਕਿ ਅਗਰ ਤੇ ਉਹਨੂੰ 5 ਵਜੇ ਉਠਾਉਣਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਜਾਂ ਤੇ ਸ਼ੀਸ਼ਗੰਜ ਸਾਹਿਬ ਮਿਸ ਕਰਨਾ ਪਵੇਗਾ ਆਪਣਾ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੀਸ਼ਗੰਜ ਸਾਹਿਬ 3 ਵਜੇ ਨਿਕਲਣਾ ਪਵੇਗਾ, 3:30 ਉੱਠਦੇ ਸਾਰ, ਮਤਲਬ ਜਦੋਂ ਸਿਮਰਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੋਏਗਾ। ਤੇ ਹੁਣ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਉਂਦਾ, ਜਾਂ ਤੇ ਸਿਮਰਨ ਮਿਸ ਹੋਏਗਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਸ਼ੀਸ਼ਗੰਜ ਸਾਹਿਬ ਜਾਂ ਫਿਰ ਸ਼ਾਇਦ ਇਤਨੇ ਮਿਸ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਦੁਬਿਧਾ ਵੀ ਸੀਗਾ ਵੀ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ। ਅਗਰ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਜਲਦੀ ਨਿਕਲਦਾ 3:30 ਤੇ ਫਿਰ ਸਿਮਰਨ ਮਿਸ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਚੱਲਦੇ ਫਿਰਦੇ ਸਿਮਰਨ ਉਹ ਗੱਲ ਬਣੇਗੀ, ਤੇ ਫਿਰ ਅਗਰ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦਾ ਫਿਰ ਸ਼ੀਸ਼ਗੰਜ ਸਾਹਿਬ ਮਿਸ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੂੰ 5 ਵਜੇ ਉਠਾਉਣਾ ਨਿਤਨੇਮ ਵਾਸਤੇ, ਔਰ ਅਗਰ ਸ਼ੀਸ਼ਗੰਜ ਸਾਹਿਬ ਕਰਦਾ ਫਿਰ ਮੈਂ 6 ਵਜੇ ਆਉਂਦਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਨਿਤਨੇਮ ਮਿਸ ਹੁੰਦਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਦੁਬਿਧਾ ਹੀ ਫਸ ਗਿਆ। ਤੇ ਮੇਰੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਕਿ ਆਪ ਜੀ ਇਹਦੇ ਤੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵਿਚਾਰ ਕਰਕੇ ਲਾਈਟ ਪਾਓ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸਹੀ ਰਾਈਟ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਦਿਓ ਕਿ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿ ਬਈ ਉਹਦਾ ਨਿਤਨੇਮ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ ਔਰ ਮੇਰਾ ਵੀ ਕੋਈ ਕੁਛ ਮੇਰਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨੇਮ ਨਾ ਮਿਸ ਹੋਏ। ਤੇ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਜੀ ਰੇਜ਼ ਹੈਂਡ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਇਹ ਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਸ਼ਾਮੀ ਸੀਸਗੰਜ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਉਹ ਦੇਖ ਲਓ, ਬਾਕੀ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦ ਹੀ ਐਡਜਸਟ ਕਰਨਾ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ? ਹਾਂਜੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਬੁੜਾਈ ਜੀ, ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਇੰਨੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਬੰਦ ਸੀ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ।
वाहेगुरु जी हूं आवाज किसी दी नहीं आ रही। हां जी भैन जी तुहाडी आ रही है, तुहाडी आ रही है भैन जी। मेरा नेटवर्क दा पंगा पै रहा सी, मैनूं ना विच कॉल आ रहे सी तां मेरी आवाज मिस हो रही सी। अगर कॉल आ जाए तां मेरी आवाज मिस हो जांदी है, तां मैं हुण मैं उन्हें ऑफ करता हूं कॉल्स नूं। तो प्लीज दसो जी आप जी ने मेरा सवाल किसे तक सुनिया, फिर मैं उसको आगे रिपीट करा जी। उसको आगे मैं फिर सवाल तुहाडा सारा सुन लिया भाई साहब, तुहाडा सारा सवाल सामने संगत ने सुन लिया। शाम दे टाइम थोड़ा जा सकदे, हो सकदा है शाम दे टाइम एडजस्टमेंट हो सकदा है। शाम दा फिर वही है, फिर जिवें पौने छे ऑन करना होंदा है, फिर शाम दी तो ट्रैफिक भी बहुत होंदा है। हुण सवेरे लगदे अवेमेंट शाम लगेंगे एक घंटा एक साइड दा, मतलब आना जाना उतर आना तीन घंटे दा एक टास्क है। तो शामी शरीर भी जाना जान भी पावर भी नहीं होंदी है, तो औखा जिही शाम दा। बाकी जिस तरह महाराज ने करवाना है, होर कोई संगत कोई इनपुट दे सके तो प्लीज मसल सुरेंद्र कौर जी। और मैं बोल रही हां कि अगर तुसी मतलब तुसी ना या भी हो सकता हैगा कि मेरे तो दूसरा पाठ करनी है ना, ते अगर असी सुनया ना पंज बाणियां दा पाठ ते भी हो जांदा हैगा पाठ पंज बाणियां दा सवेरे सवेरे, है ना। ते अगर तुसी चार साढ़े चार बच्चे नु उठा दो ते वो सुने, अगर सुनेगा अपना शांत सुन करके सब कुछ करके पाठ सुन लवे कन्ना नाल, अगर पढ़ भी नहीं सकता है तो कुछ लगा के तो सुन लवे, तो उदे बाद बाद से थोड़ा सो सकता है, तो तुसी 6 बजे आके उन्हें उठा सकते हो अपने टाइम। अच्छा, मतलब आप कह रहे मैं 4000 उन्हें उठा दा जान तो पहले उन्हें उठा दा। उठा दो उन्हें ना रात में आके, फिर वो बैठे अपना पाठ तुसी लगा दो सीडी पे या किसी पे, अगर सुनेगा तो वो भी अच्छा है ना, कन्ना नाल बंदा सुने ते वो मन विच ते बोलदा जाएगा, मन विच नहीं वो सुन के ही करदा है, वो पढ़ के नहीं करदा, करदा सुन के ही। सुन लवे ना, तुसी 4:30 बजे घर होंदे हो ना, तो वो सुन लवे पाठ, ए मेरा आइडिया हैगा, मतलब तुहाडा भी नहीं मिस होएगा उहदा भी नहीं, फिर तुसी उन्हें सुन लेगा अपना पाठ सुन सुन के, फिर उहदे बाद तुसी चले जायो फिर सुखमनी ते बंदा कदे भी कर सकदा दोपहरे, है ना। डाउनलोड करके रखा रहेगा नित नेम, तो मैं डाउनलोड कर देनी हाँ, जपसी साहब जाप साहब सब सुन दिया, मैं वो सुन भी रहनी अपने घर वो भी सुन दी रहनी है, दुआ पाठ भी कर दी रहनी है जो रिंकू वीर जी रहेगा, मेरा नित नेम भी हो जाता है जी। सिमरन जल्दी शुरू कर लो थोड़ा, ठीक है संगत दी जरूरी चाहिए है परमिशन, बाकी तो मैं तो रेडी हां, फिर महाराज अगर हिम्मत बख्शन संगत अलाउ करे तो पॉसिबिलिटी है कि भाई 2 बजे शुरू कर दिए, 2 to 2:30 अपना, 2 to 2:30 मूल मंत्र साहब, 2:30 तो 3:30 गुरुमंत्र साहब, 3:30 तो फिर बाद सिम अपना नित नेम जरा शुरू करते हैं, मतलब 1 घंटा बिफोर अगर शुरू उन संगत का उन कुछ अप्रूवल आएगा तो कुछ गल बनेगी उस थोड़ी जी, फिर
ਆਪਣਾ ਵੀ ਅਭਿਆਸ ਪੱਕਾ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਸੁਣਨ ਦਾ ਔਰ ਉੱਠਣ ਦਾ ਕਰਨਾ ਮਰਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸੰਗਤ ਜੀ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਅਗਰ ਕੋਈ ਵਿਚਾਰ ਪਲੀਜ਼ ਕਰ ਦਿਓ ਸ਼ੇਅਰ। ਬਾਕੀ ਹੁਣ ਦੋ ਦੋ ਆਈਡੀਆ ਸੰਗਤ ਨੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਤੇ ਸਿਮਰਨ ਜਲਦੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਈਏ ਔਰ ਇੱਕ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਸਵਾ ਚਾਰ ਸਾਢੇ ਚਾਰ ਉਠਾ ਦਾਂ। ਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਹੁਣ ਹੋਏ ਅਗਰ ਹੀ ਆਪ ਜੀ ਪਲੀਜ਼ ਪ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਕੋਲ ਮਾਈਕ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਮਾਈਕ ਹੁਣ ਲੈ। ਸੰਗਤ ਜੀ ਅਸੀਂ ਵਿਚਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ ਜਪੁਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਆਉਣਾ ਜੀ ਇਨਪੁਟ ਜੀ? ਅਮਨਦੀਪ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਜੀ ਪਲੀਜ਼ ਜਪੁਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਵਿਚਾਰ। ਅਮਨਦੀਪ ਕੌਰ ਜੀ, ਅਮਨਦੀਪ ਕੌਰ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਵੀਰ ਜੀ, ਅੱਜ ਨਾ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਆਈ ਹੋਈ ਆ, ਥੋੜਾ ਸ਼ੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਗਾ, ਅੱਜ ਕਥਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਆਪ ਵੀ ਕਰ ਲਈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਆਪ ਵੀ ਕਰ ਲਓ। ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਮਾਈਕ ਮੰਗ ਰਹੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਦੇ ਤਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਲਾਈਟ ਚਲੀ ਗਈ ਸੀ, ਵਿੱਚ ਡਿਸਕਨੈਕਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਵੀਰ ਜੀ, ਮੈਂ ਸੁਣ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਸਾਰਾ ਜੋ ਵੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੋਇਆ। ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਸੁਣਾਂਗੀ। ਮੈਂ ਆਪ ਨੂੰ ਬਰੀਫ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਰਹੀ ਸੰਗਤ ਤੋਂ ਬਈ ਸਵੇਰ ਦਾ ਜਾਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸੀਕਵੈਂਸ ਮਿਸ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਸਿਮਰਨ ਜਾਂ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਦਾ ਨਿਤਨੇਮ ਮਿਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੈਂ ਟਾਈਮ ਲਿਮਿਟਡ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ। ਫਿਰ ਸੰਗਤ ਦਾ ਵਿਚਾਰ ਆਈਏ ਕਿ ਬਈ ਜਾਂ ਤੇ ਆਪ ਜੀ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਜਲਦੀ ਉਠਾ ਦਿਓ ਸੀਕਵੈਂਸ ਸਾਹਿਬ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਛ ਹੋਰ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰ ਲਏਗਾ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਸਿਮਰਨ ਅਭਿਆਸ ਹੈ ਉਹ ਜਲਦੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਓ, 2 ਵਜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਓ। ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਸੋਝੀ ਬਖਸ਼ਦੇ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੰਗਤ ਠੀਕ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਲਾਸਟ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਸੱਚ ਅਤੇ ਝੂਠ ਇਕੱਠੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦੇ, ਔਰ ਸੱਚ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਲਿਆ ਜਾਵੇ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਫੁਰਮਾਨ ਦੇ ਕੇ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਸੇਵਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸੱਚ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਣ ਲਈ ਨਾਮ, ਕੇਵਲ ਅਤੇ ਕੇਵਲ ਨਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹੀ ਇੱਕ ਰਾਹ ਹੈ, ਉਹੀ ਇੱਕ ਰਸਤਾ ਹੈ ਜਿਸਦੇ ਦੁਆਰਾ ਅਸੀਂ ਸੱਚ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਵਿਚਾਰ ਉਹ ਹੈ ਕਿ ਸੱਚ ਨਾਲੋਂ ਟੁੱਟਣ ਦੇ ਕੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹਨ। ਨਾਮ ਜਪ ਦੇ ਸਾਧਨ ਦੁਆਰਾ ਸੱਤ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਬਣਾ ਕੇ ਹੀ ਸਦੀਵੀ ਜੀਵਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਹੀ ਵਿਚਾਰ ਜੋ ਪਿਛਲੇ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੀ ਕਿ ਨਾਮ ਜਪ ਦੇ, ਨਾਮ ਨੂੰ ਜਪਣ ਦੇ ਸਾਧਨ ਦੁਆਰਾ ਸੱਤ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਬਣਾ ਕੇ ਹੀ ਸਦੀਵੀ ਜੀਵਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਵਿੱਚ ਜੋ ਨਾਮ ਜਪ ਦੀ ਸੂਖਮ ਤਾਰ ਨਾਲ ਸਤ ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਸਦੀਵੀ ਜੀਵਨ ਪਦਵੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਕਿ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਵਿੱਚ ਜੋ ਨਾਮ ਜਪ ਦੀ ਸੂਖਮ ਤਾਰ ਨਾਲ, ਨਾਮ ਜਪ ਦੀ ਸੂਖਮ ਤਾਰ ਨਾਲ
उस सच्चे प्रभु नाल संपर्क बना लेंदा है, उसनू सदीवी जीवन दी पदवी प्राप्त हुंदी है। जिस दी नाम जप दी तार सच नालों टुट जांदी है, वो सच नालों टुट के आत्मिक मौत सहेड़ लेंदा है, भाव आत्मक तौर ते उसकी मौत हो जाती है जिस दी नाम जप दी तार टुट जांदी है सच नालों। मौत की है? साहिब फरमान करते हैं मरणं विसरणं गोबिंद है। मौत की है? मरणं विसरणं गोबिंद है। और जीवन की है? जीवनं हर नाम त्यामने है। जुड़े रहना ही जीवन है। तुरे नालों टूट जाना मौत है। उस परमात्मा नालों, उस नाम जप नालों टूट जाना आत्मक मौत है। ते उस परमात्मा नाल जुड़े रहना नाम जप दे द्वारा ये जीवन है। संसार विच भी आपां देखदे हां पत्ता दरखत दी डाली नालों जिन्ना चिर जुड़िया रहिंदा है, जिन्ना चिर पत्ता जड़ा उह दरखत नाल जुड़िया है, आप जिंदगी माणदा है होर अनेकां नूं जीवन वंडदा है। टाणी नालों टुट के जिथे करूपता पल्ले पैंदी है, करूपता भाव वो उसकी जड़ा सुहप्पण है वह खत्म हो जाता है। टाणी नालों टुट के उस पत्ते की जिथे उसनूं करूपता पल्ले पैंदी है, उथे धुरे नालों टुट जाण नाल जीवन भी समाप्त अते पर उपकार भी खत्म हो जाता है। नदी विचों वाहड़े दे रूप विच पानी दा विछोड़ा पै गया। नदी जो पानी दे वाहड़े दा आद मुढ़ सी, उस नालों विछोड़ा पैण सदका की होया। वाहड़े दा पानी ताजगी गवा बैठा, ज्यों ज्यों विछोड़ा वध्या पानी बदबू मारन लग पिया। जाला पै गया क्रिम चल पे, ओह पानी जो मनुख दा जीवन आधार सी खुद त्रोकिया गया। त्रोकिया पानी, त्रोकिया तो पावो गंदा पानी, ना किसी की प्यास बुझाता है, ना किसी नूं जीवन दिंदा है, ना ही शरीर अते कपड़िया की सफाई करता है, सगों होर पलीतताई लाउंदा है। यह सारी खेड अपने धुरे नालों टुटन सदका वापरी। संगत जी, असी विचार कर रहे हां कि सच नालों टुटन दे की नुकसान हन। सो सानू एग्जाम्पल दे के समझाया जा रहा है कि सच नालों टुटन नाल आत्मक मौत हो जाती है। जुड़े रहना ही जीवन है। जिस तरह पत्ता अपनी टाणी नालों टुट के उसकी मौत हो जाती है, वह करूपता उसके पल्ले पैंदी है, वह अपने तुरे नालों टुट जाता है तो उसका जीवन समाप्त हो जाता है। उस तरह एक मनुख जड़ा है वह जो सच दे नालों टुटदा है तो उसकी आत्मक मौत हो जाती है। इस तरह हर रोज असी अपनी जिंदगी विच गर्मी तो राहत लई एयर कंडीशन लाउंदे हाँ, पखा चलाउंदे हाँ, हनेरे विच बल्ब ट्यूब जगा के प्रकाश प्राप्त करते हाँ। यह सारिया सुख सहूलतां उन्ना चिर ही सानू प्राप्त होंदियां हन जिन्ना चिर साढ़े एयर कंडीशन का, पखे का, बल्ब का संपर्क बिजली के स्टेशन नाल जुड़िया रहिंदा है। जदों कनैक्शन टुटिया उस वेले सारिया सुख सहूलतां अलोप हो जांदियां हन। इसे तरह जिहड़ा गुरु प्यारा नाम प्रीत दी डोर नाल अपने सच्चे प्रभु नाल जुड़िया रहिंदा है, नाम दी तार उसनू सच्चा जीवन बख्शिश करदी है। नाम दे संपर्क नालों टुट के तां मौत ही पल्ले पैंदी है। गुरु दी दृष्टि विच जिउंदा ही ओह है जिस दे हिरदे विच प्रभु प्रीत दा कनैक्शन सच्चे प्रभु नाल जुड़िया होया है। गुरु दी दृष्टि विच जिउंदा ही ओह है जिस दे हिरदे विच प्रभु प्रीत दा कनैक्शन सच्चे प्रभु नाल जुड़िया होया है। साहिबां दा फुरमान है सो जीविया जिस मन वसिया सोए, नानक अवर न जीवै कोई। नाम दी लिव तार नालों टुट के दुनियावी शरीरक जीवन तां जहरीले सप दी तरह है जो अपनी ही जहर नाल हर समय सड़दा रहिंदा है। भावें कोई सारी धरती दे राज भाग दा मालक बन जावे, अखीर नूं पल्ले कुछ भी नहीं पएगा। भावें कोई सारी धरती दे राज भाग दा मालक बन जावे, अखीर नूं पल्ले कुछ भी नहीं पएगा। पल्ले तद ही कुछ पवेगा जदों मनुख गुणी निदान नाल अपना संपर्क बना लवेगा। गुणी निदान, निदान तो भाव खजाना हुंदा है।
गुणी निदान उस गुणा दे खजाने नाल जुड़िया गुरु प्यारा लोक परलोक विच सुख मानदा है अते लोकाई नूं सुख वंडदा है। ऐसे जुड़े हुए गुरु प्यारे तो सतगुरु जी बलिहार जांदे हन। साहिबां दा फुरमान है बिन सिमरन जो जीवन बलना सरब जैसे अरजारी नव खंडन को राज कमावै अंत चले गोहारी। गुण निदान गुण तिन ही गाए जा कौ कृपा धारी सो सुखिया धन उस जन्मा नानक तिस बलिहारी। जो सच नालों टुटे हुए हन ऐसे मनुखां दे जीवन नूं जिथे सतगुरां ने तिरकार पाई है उथे नाम तो भी हुणे मनुखां प्रति साहिबां दा फुरमान है कि नाम भी हुणे मनुख माया दी कालक नाल अपनी आत्मा नूं पलीत कर लैंदे हन। नाम हीन कालक मुख माया नाम बिना त्रिग त्रिग जीवाया। कैसा बेकार है सच नालों टुटे हुए जीवन दा मनुख दा जीवन। असी विचार कर रहे हैं सच नालों टुटण दे की नुकसान हन ते गुरबाणी कहंदी है संत बाबा सेवा सिंह जी लिखदे हन कि कैसा बेकार है संत सच नालों टुटे हुए मनुख दा जीवन जिस दी तस्वीर साहिब श्री गुरु अर्जन देव जी ने गौड़ी राग विच मूर्तिमान कीती है जिसनू वेख के मन कंब जांदा है। सच नालों टुटिया मनुख सप दी तरह सड़दा विस कोलदा अपना जीवन बतीत करदा है। नाम सिमरन नूं त्याग के मनुख होर जिन्ने भी कर्म करदा है वह इस तरह हन जिस तरह कां अपनी चुंज नाल गंदगी फरोलदा है। नाम सिमरन नूं त्याग के मनुख होर जिन्ने भी कर्म करता है वह इस तरह हन जिस तरह कां अपनी चुंज नाल गंदगी फरोलदा है। सच्चे नाम दा त्याग करन सदका साकत पुरश दे कर्म कुत्तिया वर्गे हो जांदे हन। नाम तो भुलिया होया मनुख अपने सच्चे पिता नालों टुट जांदा है जिस सदका उसनू लोक परलोक विच कोई भी नहीं चलदा। उसका हाल वेसवा दे पुत्तर वाला बन जांदा है। वाहिगुरु जी नाम हीण मनुख सिंघां वाले छतरे दी सिंह अते ओ सिंह हन जड़े जानवरां दे सिंह हुंदे हन ओह वाला शब्द वरत्या गया है। नाम हीण मनुख सिंघां वाले छतरे दी तरह हन क्योंकि ओ दिन रात झूठ बोलदा है। जिस सदका लोक परलोक विच उसदा मूंह काला हुंदा है। नाम हीन सच नालों टुटिया होया मनुख खोते दी तरह है जिवें खोता पलीत गंदे थावां ते घूम फिर के खुश रहिंदा है साकत पुरख भी भ्रष्ट थावां ते खे खांदा है। नाम विहूणे मनुख दा जीवन हल्के कुत्ते दे समान है जिवें हलकाया कुत्ता अपने आप नूं ही वढदा है बेगाने नूं भी चक मारदा है। इसे तरह लोभी जंत ना जाणी भख अपख सब खाए जैसी उसकी आदत बन जाती है। नामहीन मनुख अपनी ही हत्या आप करके आत्मघाती बन रहा है। नामहीन मनुख दी कोई कुल नहीं लोक परलोक विच उसनू कोई माण सत्कार नहीं मिलता। इस दे उल्ट जिसनू सतगुरु जी मेहर करके सत संगत अते नाम दी दात बख्श के प्रभु नाल मेल दिता है उस संसार पवजल तो सुखैन ही पार उतार उतर जांदा है। ये सारी विचार धन धन साहिब श्री गुरु अर्जन देव जी ने शब्द दे विच इस ये जो सारी विचार हुणे आपां विचार कीती है ये सारी विचार साहिब श्री गुरु अर्जन देव साहिब जी ने एक शब्द दे विच सानू इसदा वर्णन मिलदा है। पढ़िए साहिब पंजवें पातशाह जी दा वचन किते साडे हिरदे विच भी सच नाल जुड़न लई नाम जपण दी प्रेरणा पैदा हो जावे। बिन सिमरन जैसे सरप आर जारी त्यों जीवै साकत नाम बिसारी। एक निमक जो सिमरन मैं जिया कोट दिनस लाख सदा थिर थिया रहाओ। एक निमक जो सिमरन मैं जिया रहाओ वाली तुक है
एक निमक जो सिमरन मैं जिया कोट दिनस लाख सदा थिर थिया रहाओ बिन सिमरन त्रिग करम करास काग बतन बिस्टा मैं वास बिन सिमरन पए कुकर काम कुकर कुत्ते नु क्या जांदा है काग कां नु क्या जांदा है बिन सिमरन त्रिग करम करास काग बतन बिस्टा मैं वास बिन सिमरन पए कुकर काम साकत बेसवा पूत निनाम बिन सिमरन जैसे सींग छतारा बोले कूर साकत मुख कारा बिन सिमरन गर्तब की न्याई साकत थान परिष्ट फिराई बिन सिमरन कुकर हर काया बिन सिमरन कुकर हर काया साकत लोभी बंद न पाया बिन सिमरन है आत्म काती साकत नीच तिस कुल नहीं जाती जिस पया किरपाल तिस सत संग मिलाया कहु नानक गुर जगत तराया जिस पया किरपाल तिस सत संग मिलाया कहु नानक गुर जगत तराया सारी गुरबाणी विच सच नालों टुटे नाम विहुणे मनुख दे जीवन नूं तिरकारिया है अते सच्चे प्रभु दे चरणा विच नाम दी प्राप्ति लई अरदासां करन लई सानू प्रेरित कीता जांदा है आओ पढ़िए साहिब श्री गुरु अर्जन देव जी दा इक होर फुरमान मिल मेरे गोबिंद अपना नाम देहो नाम बिना त्रिग त्रिग असनेहो रहाओ नाम बिना जो पहरे खाए ज्यों कूकर जूठन मैं पाए नाम बिना जेता व्योहार ज्यों मृतक मिथ्या सिगार नाम बिसार करे रस भोग सुख सुपने नहीं तन मैं रोग सुख सुपने नहीं तन मैं रोग नाम विसार करे रस भोग सुख सुपने नहीं तन में रोग नाम त्याग करे अनकाज नाम त्याग करे अनकाज बिनस जाए झूठे सब पाज नाम संग मन प्रीत न लावे कोट कर्म करतो नरक जावे हर का नाम जिन मन न आराधा चोर की न्याई जमपुर बादा लाख अडंबर बहुत विस्थारा नाम बिना झूठे पासारा हर का नाम सोई जन ले कर कृपा नानक जिस दे हर का नाम सोई जन ले वही उस परमात्मा दा नाम लेंदा है कर कृपा नानक जिस दे जिस उते उस परमात्मा दी कृपा हो जांदी है इसे लई सानू सच्चे प्रभु दे चरणा विच नाम दी प्राप्ति लई हमेशा अरदासां करन लई प्रेरित कीता जांदा है कि साडे ते वी उस प्रभु दी कृपा हो जाए। इस शब्द विच कैसी तिरकार पाई है नामहीन पुरुष नूं कि पूर्वले चंगे कर्मा सदका दुर्लभ देह दी प्राप्ति तां हो गई है पर जो इस मनुखा शरीर नाल नाम नहीं जपदे वो अपनी आत्मा दा घात करण वाले कातल हन अपनी आत्मा नूं आप ही मार रहे हन आत्मघाती अपनी आत्मा दा घात कर रहे हन ऐसे मनुख मर क्यों नहीं जांदे क्योंकि नाम तो विहूणा जीवन किसे भी अर्थ नहीं है नाम विहूणे मनुख जो हसदे खेडदे खांदे पींदे हन नाम तो विहूणे मनुख जो कि हसदे खेडदे खांदे पींदे हन ए सारा विखावा ही है दसो खां मुर्दे नु शिंगार कीता किस अर्थ है भाव व्यर्थ है ऐसे तरह जड़ा मनुख सत चित आनंद वाहिगुरु दा सिमरन नहीं करदा ओ पशु पंछियां ते होर टेडियां जूना तो भी पैड़ा है बाबा फरीद जी दे कथन अनुसार नाम विहुणा मनुख ता धरती उत्ते भार ही है बाबा जी दा फरमान है विसरिया जिन नाम ते पोए पार थिए जिन्हां नूं नाम विसर गया ओ इस पोए भाव इस धरती उत्ते पार ही हन सतगुरु जी सतगुरु श्री गुरु अमरदास जी दा सच नालों टुटिया प्रति फुरमान है कि जिहड़े मनुखां ने सच नाम दा पल्ला छड़ दिता है सच नालों टुटण सदका ओ हमेशा झूठे वचन ही बोलदे हन
सच नालों विछोड़ा पै जान सकता। माया दे दूत काम क्रोध लोभ मोह अहंकार उन्हां दे हिरदे विचों शुभ गुणा दी रास हमेशा लुटदे रहंदे हन। माया दे भरम भुलेखे विच ग्रसे होण सदका साकत पुरश नाम दे रस तों वांझे रह जांदे हन। माया रूपी जहर ही उन्हां नूं चंगी लगदी है। उन्हां दा ऐसा सुभाव बन जांदा है कि हरी दे दासां नाल हमेशा विखाद ही खड़ा रखते हैं। जो परमात्मा दे नाल जुड़े हन उन्हां दे नाल हमेशा ही उन्हां दा विखाद चलदा रहिंदा है, झगड़ा चलदा रहिंदा है। अते साकत पुरशां नाल जो हमेशा बुरा चितवण वाले हन, जो हमेशा ही बुरा चितवदे हन, साकत पुरश जो नाम नहीं जपदे, उन्हां नाल उन्हां दी मित्रता रहिंदी है। सच नालों टुटण अते साकतां नाल जुड़न सदका जमदूत उन्हां नूं दोषी बना के बन के नरकां विच दुख भुगाउंदे हन। सच नालों टुटण दे नुकसान हन। सच नालों टुटण वालियां दी की दशा हुंदी है? गुरु अमरदास जी पासों पुछिए, जिन्नी नाम विसारिया कूड़े कहण कहन, पंच चोर तिना घर मोहन होमै अंदर सन। साकत मुठे दुरमती हर रस ना जानन, जिन्नी अमृत भरम लुटाया बिख स्यों रचै रचन। दुष्टा सेती पिर हड़ी जन स्यों वाद करन, नानक साकत नरक मैं जम बदे दुख सहन। नरक विच जाके उन्हां नूं दुख सहेड़ने पैंदे हन। सच नालों टुटिया मनुख दुखी जीवन बतीत करदा है। जिथे आप परेशान रहिंदा है उथे होर अनेकां नूं परेशान ते दुखी करन दा वसीला बनदा है। साकत पुरश माया दे प्रभाव अधीन पंजां दे वस पिया, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार पंजां दे वस पिया, मंद करमी जीवन भोगदा है। सच नालों टुट के मनुख जमदूतां दे धक्के सहारदा नरक गामी बन जांदा है। सतगुरु जी सानू ऐसे दुखां ते दोषां तों मुक्त करना लोचदे हन, साडा भला लोचदे हन। इसे लई बारंबार सच नाल जुड़न लई प्रेरणा दिंदे हन। जिहड़े मनुख सच नालों टुट जांदे हन मनुखा जन्म दी बख्शिश करन वाले अते अनेकां सुखां नूं दे देण वाले दाते नूं भुल जांदे हन। जिहड़े सच नालों टुट जांदे हन उस दातार नूं भुल जांदे हन। ऐसे मनुख भाई गुरदास जी दी दृष्टि विच अकिरत कण हन। संसार विच सब तों वड्डा पापी अकिरत कण है। भाई गुरदास जी दे मुख तों अकिरत कण प्रति फतवा सुन के मन कम जांदा है। आप 35वीं वार विच फरमाउंदे हन कि अत नीवी जात दी इस्त्री ने शराब विच पाके कुत्ते दा मास रिन्या। रिन्ने होए कुत्ते दे मास नूं उसने मनुख दी खोपड़ी विच पाके रख्या, जिस विचों भैड़ी दुर्गंध आ रही सी। लहू नाल भरे हुए काले कपड़े नाल उस मास नूं ढकिया, फिर उसदे रिद्धे हुए मास नूं कज के ओह विशे भोगां दी पूर्ति लई जा रही है। अगों पुछण वाले ने उसनूं पुछया कि इस विचों तां बड़ी दुर्गंध आ रही है, तू इसनूं क्यों ढकिया होया है? पुछण वाले दा संसा दूर करन लई इस्त्री ने सचो सच दस दिता ते कजन दा कारण दसिया कि मैं शराब विच पा के रिन्ने हुए कुत्ते दे मास नूं इस करके ढकिया है, मता किते इस नूं अकिरत करन दी निगाह ना लग जावे, जिस सदका ए होर प्रश्न ना हो जाए। इस वार्ता दा की भाव है कि इन्ना सारा गंध, भैड़ी दुर्गंध, कुत्ते दा मास, नीवी जात दी इस्त्री, ओ भी उस तों भी नीवा किसनूं दस्या गया? अकिरत कण। वह भी कह रही है वह नीवी जात की इस्त्री इन्ने भैड़े कर्म करके भी ये कह रही है कि किते इसनूं नजर ना लग जाए अकिरत कण की। ये भाई गुरदास जी की वार दे विच उन्होंने इसका वृतांत किया है। कैसा है अकिरत कण मनुख जिसकी दृष्टि इन्नी पलीत है कि पलीत चीजा नूं होर मंदियां कर दिंदी है। वाहिगुरु जी, भाई गुरदास जी का फरमान पढ़िए, मद विच रिद्धा
ਪਾਏ ਕੈ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਮਾਸ ਧਰਿਆ ਮਾਣਸ ਖੋਪਰੀ ਤਿਸ ਮੰਦੀ ਵਾਸ ਰੱਤੂ ਭਰਿਆ ਕੱਪੜਾ ਕਰ ਕੱਜਣ ਤਾਸ ਢੱਕ ਕੈ ਚੱਲੀ ਜੂਹੜੀ ਘਰ ਭੋਗ ਵਿਲਾਸ ਆਖ ਸੁਣਾਏ ਪੁੱਛਿਆ ਲਾਹੇ ਵਿਸਵਾਸ ਨਦਰੀ ਪਵੈ ਅਕਿਰਤ ਕਣ ਮਤ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ ਕਿਤੇ ਅਕਿਰਤ ਕਣ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਪੈ ਜਾਏ ਇਹਦੇ ਤੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਫੁਰਮਾਨ ਅਨੁਸਾਰ ਜਿਸ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਸਰੀਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਿਸ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਮਾਤਾ ਦੇ ਗਰਭ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਦੀ ਸਿਰਜਣਾ ਕੀਤੀ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਜਨਮ ਲੈਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੀ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਦੁੱਧ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਜਵਾਨੀ ਵਿੱਚ 36 ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਭੋਜਨ ਤੇ ਸੁੱਖ ਆਰਾਮ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੇ ਬੁਢੇਪਾ ਆ ਜਾਣ ਤੇ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਵਾਸਤੇ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਰ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਦਿੱਤੇ ਐਸੀਆਂ ਅਮੋਲਕ ਦਾਤਾਂ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜੀਵਾਂ ਨੇ ਭੁਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਸ ਸੱਚੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਜੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਜੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਅਕਿਰਤ ਕਣਤਾ ਦੇ ਦੋਸ਼ ਤੋਂ ਬਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਝਾਤੀ ਮਾਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਅਕਿਰਤ ਕਣ ਮਨੁੱਖ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਭਾਰਾ ਬੋਝ ਹੈ ਸੰਗਤ ਜੀ ਇਸ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਇਸ ਨੂੰ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਇੱਕ ਪੇਜ ਹੈ ਇੱਕ ਪੇਜ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਸ ਵਿਚਾਰ ਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਬਟ ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਜੋ ਵਿਚਾਰ ਹੈ ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਲਾਹਨਤਾਂ ਪਾਈਆਂ ਹਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਫੁਰਮਾਨ ਅਨੁਸਾਰ ਜਿਸ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਸਰੀਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਿਸ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਮਾਤਾ ਦੇ ਗਰਭ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਦੀ ਸਾਜਣਾ ਕੀਤੀ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਜਨਮ ਲੈਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੀ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਦੁੱਧ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਜਵਾਨੀ ਵਿੱਚ 36 ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਭੋਜਨ ਤੇ ਸੁੱਖ ਆਰਾਮ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੇ ਬੁਢੇਪਾ ਆ ਜਾਣ ਤੇ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਵਾਸਤੇ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਰ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਦਿੱਤੇ ਐਸੀਆਂ ਅਮੋਲਕ ਦਾਤਾਂ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜੀਵਾਂ ਨੇ ਭੁਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਸ ਸੱਚੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਜੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਜੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਅਕਿਰਤ ਕਣਾਂ ਦੇ ਦੋਸ਼ ਤੋਂ ਬਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਝਾਤੀ ਮਾਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਅਕਿਰਤ ਕਣ ਮਨੁੱਖ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਭਾਰਾ ਬੋਝ ਹੈ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਅਸਮਾਨਾਂ ਨਾਲ ਛੂੰਦੇ ਉੱਚੇ ਪਹਾੜਾਂ ਦਾ ਭਾਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਅਸਮਾਨਾਂ ਨਾਲ ਛੂੰਦੇ ਉੱਚੇ ਪਹਾੜਾਂ ਦਾ ਭਾਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਬੜੇ ਬੜੇ ਕਿਲੇ ਤੇ ਘਰਾਂ ਬਾਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਭਾਰ ਨਹੀਂ ਵਿਆਪਦਾ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਸਮੁੰਦਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜੋ ਬੇਅੰਤ ਪਾਣੀ ਹੈ ਨਦੀਆਂ ਨਾਲੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਵੀ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਭਾਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਫਲਾਂ ਨਾਲ ਲੱਦੇ ਹੋਏ ਦਰਖਤਾਂ ਦਾ ਵੀ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਭਾਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਗਿਣਤੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਜੀ ਜੰਤ ਜੋ ਧਰਤੀ ਤੇ ਘੁੰਮ ਫਿਰ ਰਹੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਭਾਰ ਵੀ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵਿਆਪਦਾ ਜੇ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਭਾਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਜੇ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਭਾਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਅਕਿਰਤ ਕਣਾਂ ਦਾ ਭਾਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜੋ ਬੁਰਿਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਬੁਰੇ ਹਨ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਦਾ ਫੁਰਮਾਨ ਵਾਚੀਏ ਨਾਲ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਅਕਿਰਤ ਕਣਾਂ ਦੀ ਕਤਾਰ ਵਿੱਚ ਨਾ ਖਲੋਂਦੇ ਹੋਈਏ ਕਿਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਅਕਿਰਤ ਕਣਾਂ ਦੀ ਕਤਾਰ ਵਿੱਚ ਨਾ ਖੜੇ ਹੋਈਏ ਨਾ ਤਿਸ ਭਾਰੇ ਪਰਬਤਾਂ ਅਸਮਾਨ ਖਾਂਦੇ ਨਾ ਤਿਸ ਭਾਰੇ ਕੋਟਗੜ ਘਰ ਬਾਰ ਦਸੰਦੇ ਨਾ ਤਿਸ ਭਾਰੇ ਸਾਇਰਾਂ ਨਦ ਵਾਹ ਵਹੰਦੇ ਨਾ ਤਿਸ ਭਾਰੇ ਤਰਵਰਾਂ ਫਲ ਸੁਫਲ ਫਲੰਦੇ ਨਾ ਤਿਸ ਭਾਰੇ ਜੀ ਜੰਤ ਅਣਗਣਤ ਫਿਰੰਦੇ ਭਾਰੇ ਭੂਈ ਅਕਿਰਤ ਕਣ ਮੰਦੀ ਨੂੰ ਮੰਦੇ ਸੱਚ ਨਾਲੋਂ ਟੁੱਟ ਕੇ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਆਤਮਾ ਉੱਤੇ ਅਕਿਰਤ ਕਣਾਂ ਦਾ ਦੋਸ਼ ਹਾਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਸਦਕਾ ਆਤਮਾ ਪਾਪਾਂ ਨਾਲ ਬੋਝਲ ਹੋ ਕੇ ਸੰਸਾਰ ਸਮੁੰਦਰ ਵਿੱਚ ਗੋਤੇ ਖਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਜਮਾਂ ਦੇ ਦੰਡ ਨੂੰ ਸਹਾਰਨ ਦੀ ਭਾਗੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਪਛਤਾਵੇ ਦਾ ਸਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਅਸ਼ਾਂਤ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਅਖੀਰ ਵਿੱਚ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਗੌੜੀ ਰਾਗ ਵਿੱਚ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤਾ ਫੁਰਮਾਨ ਪੜ੍ਹ ਲਈਏ ਸੱਚ ਨਾਲੋਂ ਟੁੱਟੇ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਦਸ਼ਾ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਹਾਲਤ ਤੋਂ ਬਚਾਈ ਰੱਖਣ ਅਤੇ ਸਦਾ ਸੱਚ ਨਾਲ ਜੋੜ ਕੇ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਦਾ ਅਵਸਰ ਸਫਲ ਕਰ ਦੇਣ ਦੁਰਲਭ ਦੇ ਪਾਈ ਵਡਭਾਗੀ ਨਾਮ ਨਾ ਜਪੈ ਤੇ ਆਤਮ ਕਰ ਦੁਰਲਭ ਦੇ ਪਾਈ ਵਡਭਾਗੀ
ਇਹ ਜੋ ਦੁਰਲਭ ਦੇਹ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਵਡਭਾਗੀ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੁਰਲਭ ਦੇਹ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਦੁਰਲਭ ਦੇਹ ਪਾਈ ਵਡਭਾਗੀ, ਨਾਮ ਨਾ ਜਪੈ ਤੇ ਆਤਮ ਕਰਤੀ, ਮਰ ਨਾ ਜਾਹੀ ਜਿਨਾ ਬਿਸਰਤ ਰਾਮ, ਨਾਮ ਬਿਹੂਨ ਜੀਵਨ ਕੌਣ ਕਾਮ ਰਹਾਓ, ਖਾਤ ਪੀਤ ਖੇਲਤ ਹਸਤ ਵਿਸਥਾਰ, ਕਵਨ ਅਰਥ ਮ੍ਰਿਤਕ ਸੀਗਾਰ, ਜੋ ਨਾ ਸੁਣੈ ਜਸ ਪਰਮਾਨੰਦਾ, ਹਸ ਪੰਖੀ ਤ੍ਰਿਗਤ ਜੋਨ ਤੇ ਮੰਦਾ, ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੰਤ੍ਰ ਦ੍ਰਿੜਾਇਆ, ਕੇਵਲ ਰਾਮ ਕੇਵਲ ਨਾਮ, ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੰਤ੍ਰ ਦ੍ਰਿੜਾਇਆ, ਕੇਵਲ ਨਾਮ ਰਿਦਮਾਹੇ ਸਮਾਇਆ। ਸਤਿਗੁਰੁ ਜੀ ਰਹਿਮਤ ਕਰਨ, ਅਸੀਂ ਸੱਚ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਆਤਮ ਘਾਤੀ ਅਤੇ ਜਿਉਂਦੇ ਜੀ ਮ੍ਰਿਤਕ ਬਣਨ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਈਏ। ਸੱਚ ਨਾਲ ਨਾ ਜੁੜਾਂਗੇ ਫਿਰ ਪਸ ਪੰਖੀ ਤ੍ਰਿਗਤ ਜੋਨ ਤੇ ਮੰਦਾ ਦੀ ਲਾਨਤ ਸੁਣਨੀ ਹੀ ਪਵੇਗੀ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਇਹ ਜੋ ਅੱਜ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਸੀ ਕਿ ਸੱਚ ਨਾਲੋਂ ਟੁੱਟਣ ਦੇ ਕੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹਨ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਸੋਚ ਵਿਚਾਰ ਔਰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਝਾਤੀ ਮਾਰਨ ਵਾਲੀ ਵਿਚਾਰ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਅੱਖਰ ਹੈ ਉਹ ਲਾਨਤ ਭਰਿਆ ਸੀ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖੜੇ। ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਮਨ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਕਿਰਤ ਕਰਨਾ ਬਣੀਏ, ਆਈਏ ਆਓ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰੀਏ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸੰਗਤ ਮਿਲੀ, ਜਿਸ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦਾ ਇੱਕ ਰਾਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਚਾਹੇ ਹਜੇ ਬਹੁਤ ਪਿੱਛੇ ਆ ਕਿਸੇ ਕਤਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਬਹੁਤ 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 ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ, ਕੋਟਾਨ ਕੋਟਾਨ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਉਸ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸੰਗਤ ਬਖਸ਼ੀ, ਇਹ ਸਾਧਨ ਬਖਸ਼ਿਆ, ਜੋ ਘਰ ਬੈਠੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਸੰਗਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇੰਨੀ ਹੀ ਸੇਵਾ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨਾ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਨੂੰ ਵਰਡਸ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਰਡਸ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੈ ਜੋ ਬਾਹਰ ਆਉਣਾ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੂੰ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਇੰਨੀ ਸੇਵਾ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨਾ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸ ਪੂਰਾ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸੰਗਤ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ ਵਿਚਾਰ ਫਿਰ ਉਹ ਪਲੀਜ਼ ਕਾਸ਼ਾ ਖਾਲਸਾ ਕਰ ਲੈਣ ਜੀ। ਤੇ ਆਪਣਾ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਸ਼ਸਤਰਨਾਮ ਮਾਲਾ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਜੀ। ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਸ਼ਸਤਰਨਾਮ ਮਾਲਾ ਪੜ੍ਹ ਲਓ, ਸਾਨੀਆ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਚੌਪਿੰਗ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹ ਲਓ, ਤੇ ਕਰਮਜੀਤ ਸਾਰੇ ਬੋਰਡ। ਹਾਂਜੀ ਵੀਰ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਸ਼ਸਤਰਨਾਮ ਮਾਲਾ ਪੜ੍ਹ ਲਓ। ਹਾਂਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਸਲੋਕ ਗੁਰਦੇਵ ਮਾਤਾ ਗੁਰਦੇਵ ਪਿਤਾ ਗੁਰਦੇਵ ਸਵਾਮੀ ਪਰਮੇਸਰਾ ਗੁਰਦੇਵ ਸਖਾ ਗਿਆਨ ਪੰਜਨ ਗੁਰਦੇਵ ਬੰਦਤ ਸਹੋਦਰਾ ਗੁਰਦੇਵ ਦਾਤਾ ਹਰ ਨਾਮ ਉਪਦੇਸੇ ਗੁਰਦੇਵ ਮੰਤ ਨਿਰੋਧਰਾ ਗੁਰਦੇਵ ਸਾਂਤ ਸਤਬੁੱਧ ਮੂਰਤ ਗੁਰਦੇਵ ਪਾਰਸ ਪਰਸਪਰਾ ਗੁਰਦੇਵ ਤੀਰਥ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਰੋਵਰ ਗੁਰ ਗਿਆਨ ਮਜਨ ਪਰੰਪਰਾ ਗੁਰਦੇਵ ਕਰਤਾ ਸਭ ਪਾਪ ਹਰਤਾ ਗੁਰਦੇਵ ਪਤਿਤ ਪਵਿੱਤ ਕਰਾ ਗੁਰਦੇਵ ਆਦਿ ਜੁਗਾਦਿ ਜੁਗ ਜੁਗ ਗੁਰਦੇਵ ਮੰਤ ਹਰ ਜਪ ਉਦਰਾ ਗੁਰਦੇਵ ਸੰਗਤ ਪ੍ਰਭ ਮੇਲ ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਹਮ ਮੂੜ ਪਾਪੀ ਜਿਤ ਲਗ ਤਰਾ ਗੁਰਦੇਵ ਸਤਿਗੁਰ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਗੁਰਦੇਵ ਨਾਨਕ ਹਰ ਨਮਸਕਰਾ ਗੁਰਦੇਵ ਸਤਿਗੁਰ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਗੁਰਦੇਵ ਨਾਨਕ ਹਰ ਨਮਸਕਰਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ। ਸ਼ਸਤਰ ਨਾਮ ਮਾਲਾ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅਤ ਸ਼੍ਰੀ ਸ਼ਸਤਰ ਨਾਮ ਮਾਲਾ ਪੁਰਾਣ ਲਿਖੇ ਅਤੇ ਸ਼੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਸਹਾਇ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ ਦੋਹਰਾ ਸਾਂਗ ਸਰੋਹੀ ਸੈਫ ਅਸ ਤੀਰ ਤੁਪਕ ਤਲਵਾਰ ਸੰਤਰਾਂ ਤੱਕ ਕਵਚਾਂ ਤਕਰ ਕਰੀਏ ਰਚ ਹਮਾਰ ਅਸ ਕਿਰਪਾਨ ਤਾਰਾ ਤਰੀ ਸੈਲ ਸੂਫ ਜਮ ਤਾਡ ਕਵਚਾਂ ਤੱਕ ਸੰਤਰਾਂ ਤਕਰ ਤੇਗ ਤੀਰ ਤਰਬਾਡ ਅਸ ਕਿਰਪਾਨ ਖੜੋ ਖੜਕ
तुपक तबर अरतीर सैफ सरोही सहती यह हमारे पीर तीर तू ही सहती तू ही तबर तलवार नाम त्यारो जो जपे पए सिंध पव पार काल तू ही काली तू ही तेगर तीर तू ही निशानी जीत की आज तू ही जगबीर तू ही सूल सहती तबर तू निखंगर बान तू ही कटारी सैल सब तुम ही करद किरपान शस्त्र अस्त्र तुम ही सिपर तुम ही कवच निखंग कवचांतक तुम ही बने तुम व्यापक सर्वंग श्री तू सब कारण तू ही तू विद्या को सार तुम सब को उपराज ही तुम ही लेओ वार तुम ही दिन रजनी तुम ही जियन उपाए कौतक हेरन के निमित तिन मो बाद बढ़ाए अस किरपान खड़ो खड़क सेफ तेग तरवार रच करो हमरी सदा कवचां तक करतार तू ही कटारी दाड़ जम तू बिछोर बान तो पत पद जय लीजिए रच दास मोह जान बांक बजर बिछो तू ही तबर तरवार तू ही कटारी सहती करिए रच हमार तुम ही गुरज तुम ही गदा तुम ही तीर तुफंग दास जान मोरी सदा रचा करो सरबंग छुरी कलम रिप करद पन खंजर भुगदा नाए अरद रिजक सब जगत को मुहे तुम ले ओ बचाए प्रीतम उपाओ जगत तुम ही पंथ बनाए आप तुई चगरा करो तुम ही करो सहाय मच कच बाराह तुम बावन अवतार नार सिंह बहुदा तुही जगत को सार तुही राम श्री कृष्ण तुम ही बिशन को रूप तुही प्रजा सब जगत की तुही आप ही पूप तुही विपर छतरी तुही रंग कर राओ श्याम दामर दंड तुम ही बेद उपाओ शीस तुही काया तुही तै प्राणी के प्राण तै विद्या जग भक्त होए करे वेद बख्यान बिसिख बान तनु खाग्र पन सर कैवर जह नाम तीर खतंग तता रचे सदा करो मम काम तैनी राले शस्त्र अर मृग अंतक ससबान तुम बैरन प्रथमे हनो बोहरो बजे कृपान तुम पाटस पासी परस परम सिंध की खान तै जग के राजा पे दिए तब जय बरदान शीस शस्त्र अरे आरे अस खडो खड़ग किरपान शक्र सुरेसर तुम कियो भगत अपनो जान जमदर जम दाड़ा जबर जो दान तक जह नाए लूट कूट ली जत तिने जय बिन बांधे जाए बांक बजर बिचो बिसिख बेहरबान सब रूप जिनको तुम किरपा करी पे जगत के पूप शस्त्र शेर समरांत कर सिपरार शमशेर मुकत जाल जम के पे जिमे कहियो एक बेर सैफ सरोही शस्त्र अर सारंगार जय नाम सदा हमारे चित बसो सदा करो मम काम सैफ सरोही शस्त्र अर सारंगार जय नाम सदा हमारे चित बसो सदा करो मम काम इति श्री नाम माला पुराणे श्री भगवती उस्तत प्रथम त्याय समाप्तम सत्तुभम सत वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह जी। वाहेगुरु जी। सानिया जी आप करोगे जो पीछे वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह।
वाहेगुरु वाहेगुरु वाहेगुरु। वाहेगुरु जी आवाज आ रही है? आ रही है जी। हाँ जी आ रही है। वाहेगुरु जी आ रही है? सानिया जी आ रही है। वाहेगुरु जी पांच छह दसवें कपे बाद पैंती चौपाई हम ली करो हाथे रचा पूरन होए चिके इच्छा तब चर मन रहे हमारा अपना जान करो प्रतकारा हमरे दो सपे तुम का वो वहां भाते मैं बचाओ सुखी बसे मोरो पर वारा सेवक से सबे करता रा मोर अच्छा निज कर कह तरिए सब बैरन को आस करिए पूर्ण होई हमारी आशा तोर भजन की रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई अब न त्याओ जो बर जाओ सो तुम ते पाओ सेवो सिख हमारे तारी चुन चुन सत्र हमारे मारी आप आते मुझे बरिए मरण काल का त्रास निवरिए हूँ जो सदा हमारे पच्चा श्री तुझो करे और अच्छा टाक लियो में राख कन्हारे साहेब संसाय प्यारे दीन बंद दुष्टन के हंता तुम हो पुरी चतुर्दस कंता काल पाए ब्रह्मा भक्तरा काल पाए शिव जो अवतरा काल पाए कर सकल प्रकार सकल काल का किया तमाशा जवन काल जोगी शिव की यो भेद रात ब्रह्मा ज्योति यो जवन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताई हमारा जवन काल सब जगत बनायो देव दैव जचन उपजायो आदंते के अवतारा सोई गुरु समझियो हमारा नमस्कार तिसी को हमारी सकल प्रजा जिनाप सवारी शिवकत को शिवगुण सुख दियो सतरन को पलमो बद कियो कटकट के अंतर की जानत पले पुरे की पीर पहचानत चीटी ते कुंचर स्थूला कर सब कृपा दृश कर फूला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पहचाने कट कट के पट पट की जाने जपत कर करा करतार प्रजा तरत ते पार जब आकरक करत हो कम हो तो मैं मिलत दे तर सम हो जेते बदन से सब तारे आप अपनी बोझ उचार है तुम सभी ते रहत निरालम जानत पेद पेद अरालम निरंकार निरंकार निर्लम आद अनिल अनाद संभ ताका मूड उचार पेदा जाको पीयु न पावत पेदा ताको कर पान अनुमानत महा मूर्त पेद न जान महादेव को कह सदा से निरंकार का चीजत नहीं पे आप अपनी बुद्ध है जीती बरनत पिन पिन तो तेती तुमरा लखा ना जाए पसारा कह बिद सजा प्रथम संसारा एक कै रूप अनूप स्वरूपा रंग पयो राव के भूपा अंडा चेर से तश्कीनी कुछ कान भाव रच देनी कहो बोल राजा और बैठा कौसमठ पर शंकर कैठा सगर से दिखाया चंब हाँ जुगा स्वरूप से अम्ब अब रक्षा मेरी तुम करो सिख मारा सिख संगर दुष्चिते उठ वटक पाता सकल मलेश करोड़न काता जय सुता चढ़नी परे दिन के दोस्त के तो मरे पुर जप परे तिहारे दिन के तुम संकट सब टारे जो कल को एक बार थे आए हैं ताके काल निकट नहीं आए हैं अच्छा होए ताए सब काला दुष्टर स्टर टट काला कृपा त्रसन चाय नारे हो ताके ताप तनक मारे वृद्ध सिद्ध कर मौसम होई दुष्ट चाचा सके न कोई एक बार जिन तुम्हें सवारा काल पास से तुम्हें उबारा एक बार चिंत में संभारा काल पास से ताए बारा जिना नाम त्यारो का दारे दुष्ट दुखते रहा
खड़केत में सृणते हारी आपा ते लियो बारी सर्व ठोर मोसाई दोस्तों ते लियो बचाए कृपा करी हम पर जगमात ग्रंथ क्ला पूरन सुब्राता किलवे सगल देखो हरता दोस्तों खेन कोचा करता श्री अजो चपे दयाला पूर्ण करा ग्रंथ तत्काल मन बांचत फल पावे सोई दुगनत से प्यापत कोई मन बांचत फल पावे सोई दुगनत से व्यापत कोई अड़ल सुने कुंग जो आए सुरस ना पावे सुने मूल चितलाए चतुरता वे दुख दर्द पाओ निकट न तिन नर के रहे हो जो या की एक बार चौपाई को कहे दुख दर्द पाओ निकट न तिन नर के रहे हो जो या की एक बार चौपाई को कहे चौपाई संबत सत्र सहज पड़ी जय अर्थ सहज तीन कहे जय पाद्र सुद्रीम अष्टमी रविवार तीर्थ चतुर्द्रव ग्रंथ सुधारा श्री चरित्र उपख्यानो त्रिया चरित्र मत्री पूप संवादे 405 चरित्र समापत मस्त सुभ मस्त फंजु वाहेगुरु जी का वाहेगुरु जी पाए गए जब ते तुमरे सोया पाए गए जब ते तुमरे तब देखो आंख तरे नहीं आने राम रहीम पुराण कुरान अने कहे मत एक न माने सिमर सासत बेस बह बहु भेद कहे हम एक ना जान्यो सिमर सा श्री अस्पान कृपा तुम रीख कर मैं न कहो सब तो बखाने दोरा सफल द्वार को चाड़ के गयो तुहारो द्वार बाए गए की लाजस गोविंदास तुहार सगल द्वार को चाड़ के गयो तुहारो द्वार बाए गए की लाजस गोविंद दास तुहार वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह सुखा दी माफी करनी छोड़ दे स्कूल बात करनी पड़ेगी करमजीत कौर जी आप भी कर लो फिर मंजीत जी आप कर लो मंजीत जी इंदर देवी का मैं कर ला कर लो आप ही कर वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह वाहे गुरु वाहे गुरु सहला साहेब सहला रागोड़ी दीप की महला पहला एक ओंकार सतगुरु प्रसाद जय कर कीरत आखिए करते का हुए बिचारो कित कर गावो सहला सिरो सृजन हारो तुम गावो मेरे ने पौ का सोयला हो वरी जित सोयले सदा सुख होए रहाओ नित नित जीड़े संभालियन दिखेगा देवन हार तेरे दाने कीमत ना पवे तिस दाते कौन समान हो तेल देव सजन असी सड़िया जे होवे साहिब त्यो मेल कर करे हो पहुंचा सदड़े नित पवन सदन हारा सिमरिये नानक से दे आवन राग आसा महला पहला छे कर छे गुरु छे गुरु उपदेश छे कर छे गुरु छे उपदेश गुरु गुरु एको वे सनेक बाबा जय कर करते जय बाबा जय कर करते कीरत होए सो कर राग उदाई तोए रहाओ विश्वे चसिया कड़िया पहरा छठी वारी माँ हुआ सूरज एको रुतनेक नानक करते के ते वेश राग तनासरी महला पहला गगन में थाल रव चंद दीपक बने तारका मंडल जनक मोती धूप मल आनलो पवन चवरो करे सगल बन राय फूलंत ज्योति कैसी आरती होए पव खंडना तेरी आरती अनहता सबद वाजंत तेरी रहाओ
सहस तव नैन नन नैन है तोय को सहस मूरत नना एक तो ही सहस पद बिमल नन एक पद गंध बिन सहस तव गंध इव चलत मोही समय जोत जोत है सोए तिसे चानन समय चानन होए गुर साखी जोत प्रगट होए जोत इस पावे सो आरती होए हर चरण कवल मकरंद लोभित मनो अन दिनो मोहे आई प्यासा कृपा जल दे नानक सारंग को होए जाते तेरे नाए वासा रागौड़ी पूर्वी महला चौथा काम करो नगर को प्रिया मिल साधु खंडल खंडा हे पूरब लिखत लिखे गुर पाया मन हरले मंडल मंडा हे कर साधु अंजलि पुन वड्डा हे कर दंडौत पुन वड्डा हे रहाओ साकत हर सा न जानिया तिन अंतर हो मैं कंडा हे जे जो चले चुभे दुख पावे है जम काल सह सिर डंडा हे सज्जन हर हर नाम समाने दुख जन्म मरण पव कंडा हे अब नासी पुरख पाया परमेश्वर बहु शोभ खंड ब्रह्मंडा हे हम गरीब मस्कीन पग तेरे हर राख राख बुझ बड्डा हे जन नानक नाम मधार टेक है हर नामे ही सुख मंडा हे रागौड़ी पूर्वी महला पंजवा करो बिनंती सुन मेरे मीता संत टहल की बेला इहां खाट चलो हर लाहा आगे बसन सुहेला औध कटे दिन सरैणा रे मन गुर मिल काज सवारे रहाओ एहो संसार बेकार संसे मह तरियो ब्रह्म ज्ञानी जिसे जगाए प्यावे एहो रस अकथ कथा तिन जानी जाको आए सोई बिहाजो हर गुर ते मन हो बसेरा निज कर महल पवो सुख सहजे बहरन होए गो फेरा अंतर जामी पुरख बिधाते सरदा मन की पूरे नानक दास इह सुख मांगे मुख कर संतन की तूरे अंतर जामी पुरख बिधाते सरदा मन की पूरे नानक दास इह सुख मांगे मुख कर संतन की तूरे वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। बिलावल महला पंजवा अपने बालक आप रखियन पार ब्रह्म गुरुदेव सुख शांत सहज आनंद पए पूरन पई सेव रहाओ भगत जना की बेनती सुनी प्रभ आप रोग मिटाए जीवालियन जाका वड प्रताप दोख मारे बख्सियन अपनी कल तारी मन बांछत फल दितियन नानक बलिहारी। बिलावल महला पंजवा ताप लाया गुर सृजन हार सतगुर अपने को बलि जाई जिन पैज रखी सारे संसार रहाओ कर मस्तक तार बालक रख लीनो प्रभ अमृत नाम महारस दीनो दास की लाज रखे मेहरबान गुरु नानक बोले दरगह परवान। बिलावल महला पंजवा ताप पाप ते राखे आप शीतल पये गुरु चरनी लागे राम नाम हृदय में जाप रहाओ कर कृपा प्रभ दीने जगत उधार नवखंड प्रताप दुख बिनते सुख अनद प्रवेशा ते संबुझी मंथन सच त्राप अनाथ को नाथ शरण समर्था सगल सृष्ट को माई बाप भगत वचल पै पंजन स्वामी गुण गावत नानक आलाप सोरठ महला पंजवा कर स्नान सिमर प्रभ अपना मंथन पय अरोगा कोट विघन लाथे प्रभ शरणा प्रगट पय प्रगट पले संजोगा प्रभ बाणी सबद सुपाख्या गावो सुनो पपड़ो नित पाई गुरु पूरे तू राख्या रहाओ साचा साहिब अमित वडाई भगत वछल दयाला संता की पैज रखदा आया आद बिरद प्रतपाला हर अमृत नाम पूजन नित पुंचो सर्ब वेला मुख पावो जरा मरा ताप सब नाठा गुण गोविंद नित गावो सुनी अरदास स्वामी मेरे सर्व कला बन आई प्रगट पई सगले जुग अंतर गुरु नानक की वडियाई। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। सलोक
गुरुदेव माता गुरुदेव पिता गुरुदेव स्वामी परमेश्वरा गुरुदेव सखा अज्ञान पंजन गुरुदेव बंदिप सहोदरा गुरुदेव दाता हर नाम उपदेश गुरुदेव मंत निरोधरा गुरुदेव शांत सत बुद्ध मूरत गुरुदेव पारस परस्परा गुरुदेव तीरथ अमृत सरोवर गुरु ज्ञान मजन अपरंपरा गुरुदेव कर्ता सब पाप हर्ता गुरुदेव पतित पवित करा गुरुदेव आद जुगाद जुग जुग गुरुदेव मंत हर जप उधरा गुरुदेव संगत प्रभ मेल कर कृपा हम मूर पापी जत लग तरा गुरुदेव सतगुरु पार ब्रह्म परमेश्वर गुरुदेव नानक हर नमस्करा गुरुदेव सतगुरु पार ब्रह्म परमेश्वर गुरुदेव नानक हर नमस्करा वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। अरदास एक ओंकार श्री वाहिगुरु जी की फतेह। श्री भगवती जी सहाय वाहे श्री भगवती जी की पातशाही दसवीं पितम भगवती सिमर कै गुरु नानक लई त्याय फिर अंगद गुरु ते अमरदास रामदास हुई सहाय अर्जन हर गोबिंदनो सिंबो श्री हर राय श्री हर कृष्ण त्याई है जिस जिथे सब दुख जाए तेग बहादुर सिमरिय कर नौनित आवे ताए सब थाई होए सहाय दसवें पातशाह श्री गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी सब थाई होए सहाय दसां पातशाहियां दी जोत श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दे पाठ दीदार दा ध्यान करके खालसा जी बोलो जी वाहेगुरु। हे निमाणियां दे मान निताणियां दे तान न्योटियां दी ओर निरासियां दे आसे तन तन श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी आप जी दे हजूर संध्या वेले दे दीवान सजे वाहेगुरु जी हो संध्या वेले दे दीवाना विच संध्या वेले दे दीवाना विच शस्त्र नाम माला चौपाई साहब जी दे पाठ सोदर सो कीर्तन शैला साहब जी दे पाठ अते कथा विचारा हुई सच्ची सच्चे पातशाह जीओ पाठ करदे आ बाणी पढ़दे आ कथा विचारा करदे आ बेअंत भुलां चुका हुई होणगियां वाहिगुरु जीओ अनजान बच्चे समझ के क्षमा करना वाहिगुरु जीओ अगे अगे तो शुद्ध अते स्पष्ट बाणी पढ़न दी समर्था बख्शिश करनी अमृत वेले उठन दा बल बख्शिश करना वाहिगुरु जी अपने चरणा नाल नाम पालता करनी वाहिगुरु जी सात संगत दी टूर बख्शिश करनी सारी संगत दे सीस ते मेहर भरिया हथ रखना पड़ी सुनी बाणी अपने दर से प्रवान करनी वाहिगुरु जी सारी संगत दे सीस ते मेहर भरिया हथ रखना वाहिगुरु जी अपने चरणा नाल जोड़ के रखना हुण अपनी संगत नूं छुट्टियां बख्शो वाहिगुरु जी आग्ञा बख्शो फुला चुका भी क्षमा बख्शनी सही प्यारे मेल जिना मिलिया आप जी का नाम चित आवे नानक नाम चढ़ी कला तेरे पाने सबद का भला वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। गुरु प्यारी सत्संग जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। बहुत ही धन्यवाद संगत जी कोटान कोट सुन रहे हैं बहुत धन्यवाद जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी।